بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم كم تشكرون وإذا بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام علیکم تمام بہنوں کو آج جو ابتدا سے ارادہ ہے انشاءاللہ تعالی پہلے جس سے ہم قرآن کو شروع کریں گے اور وہ جو ترتیب اللہ تعالی نے مصحف کے اندر رکھی ہے اسی ترتیب کے ساتھ اس امید کے ساتھ کہ اللہ کا باندھا ہوا کریکولم اللہ کی باندھا ہوا سیکوینس یقیناً ہم سب کے لیے بہت ہماری ایک سوچ بنانے کے لیے اور ایک قرآن کا جو خاص ظاہر ہے کہ ہر چیز کا جیسے ہم ایجوکیشن کے اندر پڑھتے ہیں بہت سی یہاں پہ میں نے ابھی انٹروڈکشن میں دیکھ رہی تھی کہ بہت سارے ٹیچرز ہمارے ساتھ موجود ہیں میرا خود بھی بیک گراؤنڈ ٹیچنگ کے ساتھ ہے تو ایک چیز تو ہمیں پتہ ہے نا کہ کریکولم جب ڈیزائن کیا جاتا ہے کوئی بھی تو کس طریقے سے سمپل سے کمپلیکس کی طرف ہم لے کر جا رہے ہوتے ہیں کانسیپٹس کو کیسے ایک ترتیب رکھی جاتی ہے کہ پہلے بچوں کو کیا چیز پڑھانی ہے پھر اس کے بعد کیا چیز پڑھانی ہے تو بالکل ایسے ہی بات جو ہے وہ قرآن کے ساتھ ہے ہم یہ کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ وہ جو مطلب علم رکھنے والا سب سے عظیم ترین ہستی اس کا لکھا ہوا کلام یا اس کا بھیجا ہوا کلام کس طریقے سے بے ترتیب ہو سکتا ہے تو اس پورے رمضان کے اندر ہم انشاءاللہ تعالی ایک چیز کی ضرور کوشش کریں گے کہ جتنی بھی ہم صورتیں کور کریں اگر پورا قرآن ہو جائے تو یہ اللہ کی برکت اور اللہ کی رحمت سے ہوگا لیکن اگر نہیں بھی ہو سکتا تو اس انداز کے ساتھ ضرور پڑھنے کی کوشش کریں گے کہ وہ جو اللہ کا بنایا ہوا کریکولم ہے اس کے اندر سیکوینسنگ کس طریقے سے کی گئی ہے کس طریقے سے آیات ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں کس طرح صورتیں ایک کے بعد ایک آ رہی ہیں کیا ان کے میسج ہیں کس طریقے سے ہم ان سے مختلف قسم کی ہدایات اور ظاہر ہے کہ وہ جو سیکوینس بنتا ہے تبھی ہم اس اصل میسج کو سمجھ سکتے ہیں اس آبجیکٹیو کو سمجھ سکتے ہیں کہ جس کے تحت اللہ تعالیٰ ہم سے یہ کلام کر رہا ہے تو ایک چیز کے ساتھ ہی ہم ابتدا کرتے ہیں اچھا پہلے تو ہم یہ بات کر لیں کہ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے اور سبھی کو معلوم ہے کہ رمضان ابھی جو میں نے آیت بھی اس وقت تلاوت آپ لوگوں کو سنائی وہ بھی سورہ اصل میں رمضان سے متعلق ہی وہ آیت ہے رمضان اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ جو انٹروڈکشن دے رہا ہے اس رمضان کا شہر و رمضان الذی انزل فیہ القرآن کہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا یعنی اللہ تعالیٰ پہلے یہ نہیں ساتھ ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کے اندر قرآن نازل ہوا تو ظاہر ہے کہ اس چیز کو ایکسپلور کرنے کے لیے کہ آخر رمضان وہ مطلب رمضان کے روزے کیوں ہم پر فرض کر دیے گئے اور یہ جو رمضان ہمارے سامنے اب آنے والا ہے بالکل ایک دو دن ہی ہمارے پاس رہ گئے ہیں تو اس کا جو قرآن کے ساتھ ڈائریکٹ تعلق ہے وہ کیا ہے تو ان کچھ چیزیں ہوں گی جن کو ہم ایکسپلور کرنے کی اس پورے آڈیو کے اندر جو ہے وہ کوشش کریں گے اچھا ایک چیز تو آپ سب کو ہی پتہ ہے کہ قرآن کب نازل کیا گیا ظاہر ہے کہ ہمیں پتہ ہے اللہ تعالیٰ کب نازل کیا گیا ظاہر ہے کہ ہمیں پتہ ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اِنَّا اَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ قرآن لیلت القدر میں نازل کیا گیا یعنی ایک رات تھی جس کے اندر وہ یہ قرآن کہا جاتا ہے کہ
آسمان دنیا کے اوپر لوح محفوظ سے اتار دیا گیا، اس کے بعد تھوڑا تھوڑا کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب تک پر اس سال کے عرصے میں جو ہے وہ نزول اس کا ہوتا رہا. لیکن بہرحال اہم بات کیا ہے کہ لیلۃ القدر وہ جو آخری رمضان کے 10 راتوں کے اندر سے کوئی ایک رات ہے، وہ کتنی بابرکت رات ہے اس کے بارے میں بھی ہم سب کو علم ہوگا. اور انشاءاللہ جب ہم قرآن ہی کی اسٹڈی کر رہے ہوں گے آگے، جب ہم کبھی اس ٹاپک کے اوپر پہنچیں گے، ہم تمہیں ہمیں پہنچا دیں وہاں پہ پہنچیں گے تو اس کے اوپر مزید ضرور بات کریں گے. لیکن بات اصل میں جو سمجھنے کی ہے وہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس ایک رات کی سیلیبریشن ایسے ہمارے لیے اس طرح سے اس کو سیلیبریٹ کرنے کا ایک طریقہ بنا دیا کہ پورا مہینہ ہمیں جو ہے وہ دے دیا. ان دو چیزوں کا مجموعہ ہے. اور نفس ہمارا جو ہوتا ہے نا، یہ بالکل ہی ایک اس کو کہنا چاہیے کہ ایک موزور گھوڑے کی مانند ہے. تو اگر ہم اس نفس کے گھوڑے کو، اپنے اس کی لگاموں کو کنٹرول میں اپنے نہیں رکھیں گے تو یہ ہمیں اپنے خواہشات کے پیچھے بھگاتے ہی رہے گا، اور ساری دنیا سارے کیا کہنا چاہیے ساری بھگاتے ہی رہے گا، اور ساری دنیا سارے کیا کہنا چاہیے ساری زندگی گزر جائے گی لیکن اس کی خواہشات کبھی پوری نہیں ہوں گی. تو اللہ تعالیٰ نے یہ جو رمضان کا ایک پریکٹس ہر سال ہمیں ایک مہینے کی دے دی ہے، تو اصل میں اس میں ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں، یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ نفس کی لگامیں ہمارے ہاتھ میں دے دیتا ہے، اور کس طرح سے کہ ہم اپنی لگامیں ہمارے ہاتھ میں دے دیتا ہے، اور کس طرح سے کہ ہم اپنے جسم کو اللہ کے صرف حکم سے اللہ، اور ہمیں پتہ ہے نا کہ صرف اللہ ہی ہم کو دیکھ رہا ہے، اور کوئی ہستی نہیں ہے، کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہم نے چھپ کے جو ہے وہ کوئی جا کے پانی پی لیا یا کوئی کام کر لیا. ہمیں پتہ ہے ہمارا اللہ ہمیں دیکھنے والا ہے. تو اس تقوی کی ہمارا اللہ ہمیں دیکھنے والا ہے تو اس تقوی کی جو کہنا چاہیے جو انہانسمنٹ ہے اس پورے رمضان کے اندر روزے کی باعث، یہ چیز ہمارے نفس کو ہمارے قابو میں لے کر آ رہی ہوتی ہے، اور ہمارا جو روح جو کہ ظاہر ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی حرف کن کے ساتھ ہمارے جسم کے اندر پھونک دی گئی، اور یہ وہ عظیم چیز تھی جس ساتھ ہمارے جسم کے اندر پھونک دی گئی، اور یہ وہ عظیم چیز تھی جس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ سجدہ کر دو. تو یہی وہ روح ہے جس کو کہا جاتا ہے کہ اس کی غذا اصل میں کہاں سے آئے گی. ظاہر ہے کہ جب یہ اوپر سے اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ایک پھونکی ہوئی چیز ہے، اس کی غذا بھی اللہ ہی کی طرف سے ملنی ضروری ہے. ایسا جس طریقے سے جسم کو اللہ تعالیٰ نے ایک مٹی سے ہمارا تخلیق کیا، اس کی ضروریات ساری زمین سے پوری ہو جائیں گی، لیکن وہ روح، اس کی ضروریات، اس کی غذا، یہ سب ہمیں اس ریولیشن، وہ جو ڈیوائن ریولیشن ہے، اس کے ذریعے سے ہی مل سکتی ہے. تو ہم اپنے روح کو اس کی جو غذا ہے وہ اس پورے مہینے میں خوب اچھی طرح فراہم کر سکے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بس ایک مہینے میں ہم نے اپنے روح کو طاقتور کر لیا، تگڑا کر لیا، پھر سمجھا کہ وہ 11 مہینے جو ہیں بس اب وہ کافی ہو گئے. ایسا پاسبل نہیں ہے. اس روح کو مستقل اس غذا کی ضرورت ہے. اس مستقل یہ کہنا چاہیے کہ یہ روح جو اس رمضان کے اندر اس قرآن کے ذریعے سے پیدا کر دیتے ہیں. ایک سمپل سی ہے کہ اس کو اس طریقے سے اگر ہم لیں، ہے تھوڑی سی مشکل یہ کانسیپٹ، لیکن اس طرح سے اگر ہم سمجھیں کہ روح جو ہے نا اللہ کی پھونکی بھی روح ہے جو ہمارے جسم کے اندر ہے، تو ظاہر ہے جو اس کی ایک تڑپ ہے کہ یہ اپنے رب کے ساتھ، اپنے مطلب اس کے ساتھ رہنا چاہتا ہے، اس کے ساتھ کنیکشن بنانا چاہتی ہے. لیکن جب ہم اس کو اس سے ڈپرائیو کرتے ہیں تو پھر یہ کیا ہوتی ہے، بے چین ہو جاتی ہے، تکلیف میں آ جاتی ہے، کمزور پڑ جاتی ہے، بیمار ہو جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد اس کو دوبارہ پھر اسی روایت اور پھر اس کے بعد اس کو دوبارہ پھر اسی ریوائول کی ضرورت ہوتی ہے جو ہمیں رمضان جو ہے وہ اچھی طرح باہم پرووائڈ کر رہا ہوتا ہے. اچھا جی، اب دوسری چیزیں اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ابھی ہم نے بات کی کہ سورہ معاف کیجیے گا مجھے تھوڑی سی کھانسی ہو رہی ہے، تھوڑی آپ لوگوں کو اس کے لیے زحمت ہوگی. بلکہ اچھا، ہم بات کر رہے تھے قرآن کی صورتوں کی ترتیب کی. تو اس کو اگر ہم ایک مثال سے سمجھیں نا، یہ اصل میں اس چیز کے اوپر بہت زیادہ بلیف رکھتی ہوں کہ جو میں نے شروع میں ہی بات اس کے اوپر بہت زیادہ بلیف رکھتی ہوں کہ جو میں نے شروع میں ہی بات کی کہ کریکولم کے اندر جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ بچوں کو ایک خاص طریقے کے ساتھ لے کے جانا ہے، کانسیپٹ سمجھانے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں کیوں نہیں، جو سب سے بڑا ایجوکیشنسٹ ہے وہ کیوں نہیں ان چیزوں کا خیال رکھے گا، یقیناً رکھے گا. تو بالکل ایسا ہی ہے کہ قرآن کے جو ایک مثال ہے نا، وہ بالکل ایک بلڈنگ کی طرح سی ہے جس کے اندر دیواریں ہوتی ہیں، اینٹیں ہوتی ہیں، اور سب کے سب آپس میں بالکل کنیکٹڈ ہوتے ہیں.
बिल्कुल ऐसा ही है कि कोई एक दीवार भी अपनी जगह से हट जाए तो पूरी बिल्डिंग नीचे गिर जाएगी, कोई एक ईंट भी अगर किसी गलत जगह पे रख दी जाए या हट ना सकती है। तो यानी इसकी एक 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 तो एक चीज़ तो ये कि उसकी मौजूदगी अपनी जगह पे कितनी ज़रूरी है और फिर उन सब का कनेक्टेड होना कितना ज़रूरी है, ये दो चीज़ें इंतहाई अहम होती हैं किसी भी बिल्डिंग के अंदर। और कुरान बिल्कुल ऐसे ही एक एक बिल्डिंग की मिसाल इसकी हम समझ सकते हैं, इसकी सूरतें और इसकी आयात ये सब जो है वो इसकी इसको मिला के सारी स्टिच टुगेदर है। एक्चुअली ये स्टिच का जो वर्ड मैंने इस्तेमाल किया, अल्लाह ताला ने ख़ुद कुरान के अंदर ये अल्फाज ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, उहकमत आयाते। उहकमत का मतलब ये होता है कि ये सिली हुई हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं बाहम, इसकी जितनी भी आयात है। अच्छा जी, अब एक और हो सकता है। अच्छा, थोड़ा सा मेरे लिए मुश्किल ये है कि मैं कंप्यूटर के सामने सब बैठ के एक प्रेजेंटेशन मेरे सामने खुली हुई है लेकिन मेरे सामने कोई लोग मौजूद नहीं है। मुझे आदत यह है कि हमेशा ज़ाहिर एज ए टीचर भी स्टूडेंट्स के सामने और जब कुरान भी हम जब भी मैंने पढ़ाया है तो लोगों के सामने पढ़ाया है तो वो उस सवाल जवाब और इन चीज़ों का तो वो उस सवाल जवाब और इन चीज़ों का डिस्कशंस और ये चीज़ें जो है ना ये आप ज़रा सीक्वेंस में लेकर आ रही होती हैं पूरे लेक्चर को, लेकिन हो सकता है कि मैं थोड़ा सा इस मामले के अंदर थोड़ा आप लोगों को मुश्किल हो, लेकिन आप लोग भी मुझे दुआओं में याद रखिएगा कि इंशाल्लाह अल्लाह ताला सही तरीक़े से मुझे मुकम्मल करने वाला बना, अल्लाह ताला सही तरीक़े से मुझे मुकम्मल करने वाला बनाए। अच्छा, तो अब हम बात क्या कर रहे थे कि अगर एक सवाल हम इस चीज़ के अंदर ही हम कहें कि ऑर्गेनाइजेशन है और चीज़ का स्ट्रक्चर है, तो एक सवाल पैदा होता है ना कि आखिर अल्लाह ताला की जो जिसको आप कहते हैं ऑर्डर ऑफ रेवोल्यूशन, ऑर्डर ऑफ रेवोल्यूशन जो है वो बिल्कुल डिफरेंट था। और जबकि हम जो ये बात आप लोग के मतलब अल्लाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो नुज़ूल हुआ, जो एक कहते हैं नुज़ूल यानी तरतीब नुज़ूल और तरतीब मुसफ़, ये दोनों चीज़ें बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, तो इसकी क्या रीज़न हो सकती है? इसके जवाब यकीनन दिया जा सकता है। वो क्या, सबसे पहले तो एक मेन चीज़ हम ये समझ लें, वाक़िया पेश आता था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी सीरत के अंदर, जब से ये नबुवत मिली है वहाँ से लेके मदीने के आखिरी उस आयत तक जो कि अल्लाह ताला ने सूरह मायदा के अंदर नाज़िल की, उस वक्त तक मुख्तलिफ सवालात आते थे, मुख्तलिफ वाक़यात आते थे और वो फिर वो वाक़यात वो इंसिडेंट्स जो हैं वो मौका बनते थे कि उसके ऊपर कोई नसन जो है वो अल्लाह ताला मुसलमानों के ऊपर पहुँचा दे। अच्छा, मक्की इस पूरे कुरान को हम समझते हैं ना कि मक्की दौर और मदनी दौर इन दो चीज़ों में हम डिवाइड कर सकते हैं। वो 13 साल जो मक्का के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारे उसमें जो सूरतें नाजिल होती रहीं, फिर जो मदीने के अंदर जो जो वक्त गुजारा उसमें जो सूरतें के अंदर जो जो वक्त गुजारा उसमें जो सूरतें नाजिल हुई उसके अंदर भी हमें बिल्कुल मुख्तलिफ मुकसम के मज़ामीन नज़र आएंगे। और ज़ाहिर है ये सब क्यों हैं, क्योंकि ये जो नज़ूली तरतीब है ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के वाक़यात के हिसाब से जो है वो नज़ूल होता रहा। एक चीज़ सिर्फ हमारे पास जो सबसे मेन समझने की है, एक चीज़ सिर्फ हमारे पास जो सबसे मेन समझने की है कि ये वो वक्त था जब एक उम्मा क्या कहना चाहिए इसको, परवरिश पा रही थी, ये एक नई एक कौम थी जिसने जो है वो अभी पनपना शुरू हुआ था, जो कि अब कि बनने का जो कि अब कि बनने के प्रोसेस के अंदर थी और उसी के हिसाब से फिर जो है वो मुख्तलिफ किस्म की आयात नाजिल होती चली जा रही थी। लेकिन अब जब हम 2024 के अंदर बैठे हुए हैं तो यकीनन इस वक्त जो है वो स्टेटस ऑफ उम्मा क्या है, एक उम्मा अब क्रिएट हो चुकी है, ये बन चुकी है, एक उम्मा अब क्रिएट हो चुकी है, ये बन चुकी है, ये ऑलरेडी इट जस्ट ऑलरेडी केम इनटू बीइंग। तो अब क्या है, अब हम क्या कह सकते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मिशन था जो उस वक्त में उस वसल्लम को दिया गया वो उस वक्त क्या था और अब जिस वक्त हम यहाँ पे बैठे हैं, तो वो हाल है जो मैं आप लोगों के सामने रख रही हूँ और इंशाल्लाह इस आगे जैसे जैसे हम चलेंगे तो इनके जवाब भी हमारे सामने आते चले जाएंगे। अच्छा, यहीं से हम लेके चलते हैं प्रोफेटिक मिशन, यानी कि जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिशन दिया गया वो असल में था क्या। अच्छा, इस मिशन को हम ये समझ लें कि अगर आप लोग मेरे सामने होते तो यकीनन मैं आपसे सवाल कर रही कि आप लोगों की तरफ से मैं ख़ुद ही अज्यूम कर लूँ कि जवाब बहुत सारे आ रहे होंगे, तो ये जवाब होगा, हो सकता है एक कि इस पूरी दुनिया के अंदर अल्लाह ताला के दीन तक पहुँचा देना ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिशन था, या ये भी हो सकता है कि मतलब मेन हम यही समझते हैं रिवोल्यूशनाइज हो गई पूरी की पूरी दुनिया या उस वक्त पे हो गई है, ये असल जो मिशन था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो दे के दिया भेजा गया था वो यही था कि अल्लाह के दीन को
قیامت تک اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی نبی کو نہیں آنا, تو ظاہر ہے کہ مشن جو ہے وہ قیامت تک یہ چلتا رہنا ہے. تو اب اس مشن کے تحت اللہ کا دین ہر گھر کے اندر پہنچ اس مشن کے تحت اللہ کا دین ہر گھر کے اندر پہنچ جائے, یہ اصل کام تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سونپا گیا تھا. لیکن کوئی بھی بڑا کام, جو اتنا بڑا کام کرنا ہے, اس کا کوئی سٹارٹنگ پوائنٹ ہوتا ہے. تو وہ جو سٹارٹنگ پوائنٹ تھا وہ کیا تھا, وہ شروع ہوا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر سے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بنائے ہوئے گھر سے. اور وہ کون سا گھر تھا, وہ ظاہر ہے ہم سب کو پتہ ہے کہ حرم کعبہ, جس کو نبی حضرت ابراہیم نے تعمیر کیا. اور جب وہ تعمیر کر رہے تھے اس وقت بھی وہ کیا دعا مانگ رہے تھے کہ ربنا فی وبعث فیہم رسولا منہم یتلو آیاتہ ویزکیہم. تب یعنی حضرت اسماعیل ان کے ساتھ موجود تھے کہ اے ہمارے رب ان میں سے ایک رسول بھیج دے جو کہ ان کو تیری آیات پڑھ کے سنائے. تو یعنی یہ اصل حضرت ابراہیم کی دعا تھی, جو کہ تقریباً 3500-5000 سال کے بعد جا کر کے پاس اسی گھر کے مطلب سمجھ لیں اطراف کے اندر وہیں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوتی ہے, پھر ان کو نبوت کے اوپر جو ہے وہ پہنچایا جاتا ہے. اچھا, اب یعنی سب سے پہلی جو اگر ہم سمجھ لیں ہر مشن کا ایک سٹارٹنگ پوائنٹ ہم نے بات کی نا, تو اس میں سمجھ لیں کہ وہ کیا تھا, وہ مکہ تھا. مکہ کے اندر خانہ کعبہ یعنی اصل چیز جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس گھر کو بنایا, اور جب وہ یہ دعا کر رہے تھے تو اس کے ساتھ وہ کیا کہہ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے یہ کہا تھا کہ اس گھر کو پاک رکھنا شرک سے اور بتوں کی گندگی سے. تو اب یہ جو یہ والا جو کام تھا یہ ہم نے دیکھا گندگی سے, تو اب یہ جو یہ والا جو کام تھا یہ ہم نے دیکھا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں پہ بھیجا گیا تو اس وقت یہ چیز جو ہے وہ فلفل نہیں تھی. یعنی وہاں پہ بت موجود تھے, وہاں پہ شرک موجود تھا, یعنی ہر وہ چیز موجود تھی جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ساری زندگی میں کبھی اس جس کا کہنا چاہیے کہ جس کے خلاف ایک جہاد کے جس کا کہنا چاہیے کہ جس کے خلاف ایک جہاد کے کی صورت کے اندر جو ہے وہ کام کیا. تو اب جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مشن ہاتھ میں دیا گیا تھا اس کا سٹارٹنگ پوائنٹ اصل میں پھر وہی ہو گیا کہ اس گھر کو, اس خانہ کعبہ کو ان ساری بتوں کی گندگی سے آزاد کر دینا. تو یعنی بتوں کی گندگی سے آزاد کر دینا تو یعنی اب کس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام اچیو کیا, تو یہ وہی ہم اس کو لے سکتے ہیں کہ طریقہ اس کا وہ تھا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تھی کہ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. تو یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ کار تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اسٹیپس اس کام کے لیے جو اٹھائے وہ کیا کہ اسٹارٹ اس کا کیا تھا کہ آیات پڑھ کے تلاوت کی اور پھر اسی کے ذریعے سے تزکیہ کیا, اسی کا علم سکھایا قانون کا اور حکمت کے جو بھی تقاضے ہیں وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے وہاں کے. اور جیسے جیسے لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آتے گئے تو یہ آہستہ آہستہ کہنا چاہیے کہ وہ جو مسلم ایک چھوٹی سی چھوٹے کچھ تھوڑے سے لوگوں سے جو شروع ہوئے تھے اسلام کا نام لے کر جو چلے تھے, اور وہ کتنا بڑا قافلہ بن گیا تھا جب ہمیں پتہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مشن کی, اور بڑے بڑے جو کیا کہنا چاہیے جس کے اندر کس کس طریقہ سے بڑی بڑی طاقتوں کو جو ہے وہ شکست دی مسلمانوں کی آرمی نے. تو یہ پورا کا پورا جو ٹائم تھا یہ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے اس خانہ کعبہ کو آزاد کرنے کے لیے اس کی ابتدا ہوئی, اور اس کے بعد وہاں کی تمام چیزوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کور کیا. پھر اس کے بعد وہ وہاں سے نکل کے عرب کے میدانوں سے نکل کر یہ دین جو ہے وہ آگے دنیا کے اندر پھیلتا چلا گیا. اور پھر اس کے بعد ایک اور چیز ہم یہ سمجھ لیں کہ ایسا نہیں ہے کہ وہ صحابہ نے تو وہ کام کر دیا, ہمیں یہاں پہ رک کے کیا سوچنا ہے, کیا ہم اس مشن کو لے کے وہ جو ان کو کام کرنا تھا وہ انہوں نے کر لیا, اور اب ہمیں اسٹیٹس ایک مل چکا امہ کا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہونے کا ایک خطاب ہمیں مل چکا, تو اب مطلب ہماری اب کوئی ذمہ داری نہیں ہے. اگر ہم یہ سمجھ رہے ہیں تو پھر ہمارے لیے کیا ضرورت ہے کہ ہم اس رمضان کے اندر قرآن سے کنیکٹ ہو کے پھر قرآن سے سمجھنے کے کام ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہم ایز اے امہ ہمیں کیا دے دیا ہے. یعنی یہ نہیں ہے کہ وہ امت صرف وہ تو نہیں تھے نا کہ جو صحابہ تھے جنہوں نے ان کے اوپر عمل کر لیا, یا وہ دور ایک الگ تھا اور ہم کہیں کہ اب تو دور بالکل ہی الگ ہے, اب تو حالات بالکل ہی الگ ہیں, اب ہمیں ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ چیز ہم کسی بھی طریقے سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے بہانہ تو ہو سکتا ہے, لیکن یقیناً کہ قرآن ہمیں کہیں پہ بھی اس طرح کی کوئی ٹیچنگ دیتا نظر نہیں آتا.
तो चलें ठीक है, हम स्टार्ट कर लेते हैं आपके जो करिकुलम अल्लाह ने हमें ऑफ़र किया है उसी के साथ। एज एन इंडिविजुअल जब हम कुरान को पढ़ते हैं तो ये करिकुलम हमारे लिए बेहतरीन, हम कुरान को पढ़ते हैं तो ये करिकुलम हमारे लिए बेहतरीन है। अच्छा मैं एक मिनट के लिए रुक के फिर दोबारा से ज़रा सोचूं कि मैंने यहाँ पे बात क्या की कि नुज़ूली तरतीब, लेकिन शायद मैं क्या चीज़ स्किप कर गई कि जो अब मुसहफ़ के अंदर तरतीब है वो क्यों है। वो इसलिए है क्योंकि अब हम एक उम्मा का स्टेटस पा चुके हैं, तो अब इस उम्मत को जो माँ का स्टेटस पा चुके हैं तो अब इस उम्मत को जो चाहे हम एक एज इंडिविजुअल जब इसको पढ़ रहे हों, चाहे एक कौम की हैसियत से, कौम के फ़र्द की हैसियत से जब हम इसको उस कुरान को खोल के पढ़ते हों, तो हमारे लिए जो निसाब है उसके निसाब के अंदर सबसे पहले सूरह फातिहा ही आना ज़रूरी है, उसके बाद सूरह बकरा आना ज़रूरी है, उसके बाद सूरह जब हम उठाएं तो सूरह आले इमरान, और फिर सूरह यानी ये वो जो तरतीब हम सूरतों की सारी देख रहे हैं वो बिल्कुल ऐसे ही आना ज़रूरी है हम सबको पढ़ने के लिए। और ये क्यों? क्योंकि इसी के अंदर हम सबकी जो है वो जो कहते हैं जब एक अभी जो है वो जो कहते हैं जब एक अब उसको हम ये इस तरह से समझ लें कि ये रिवाइवल हो रहा है, हम जब भी इस कुरान को उठा रहे हैं तो एज अ नेशन हमें अल्लाह ताला जो है वो दोबारा से वो सारी सारी अफ्रेश कर रहा है, ताज़ा कर रहा है वो सारी सारी चीज़ें जो कि हमें एक उम्मा के तौर पे एक अच्छा इस चीज़ के लिए तकरीबन हम बात करें 1450 साल हो चुके हैं कि हम एक इस उम्मत की क्रिएशन को हम कह रहे हैं ना कि जो हमारी जो ताजपोशी हुई थी उसको 1450 साल तो हम तकरीबन गुजार चुके हैं ना, 2000 है कि जो कि हमें इस पूरी कौम के अंदर मिसिंग नज़र आती है। चीज़ें तो बहुत सारी हैं यकीनन, मसाइल तो बहुत सारे हैं, सब यकीनन जब सुन रहे होंगे तो जहन में सोच रहे होंगे कि क्या क्या मसले हैं, हम इस उम्मत को क्या क्या परेशानियाँ और क्या क्या ज़लील व ख़्वार हम किस किस तरीक़े से हो रहे हैं, चाहे वो फ़लस्तीन का फ्रंट हो या कहीं की भी बात करें। फ़लस्तीन इस वक्त सबसे ज़्यादा ना कि ब्लीडिंग नेशन हमारे लिए बना हुआ है बिल्कुल, और किस तरीक़े से हम देख रहे हैं कि पूरी उम्मा खाम बिल्कुल ज़लील व ख़्वार तरीक़े से खामोशी के साथ वो सब कुछ होता हुआ देख रही है, जो कि फ़लस्तीन के अंदर जितने भी मज़ालिम हो रहे हैं। तो अब ये क्या चीज़ थी जो कि उस वक्त जो कि जो सहाबा लेकर जिस दीन को निकले थे और अरब से बाहर आ गए थे, उस मिशन का को वो पहचानते थे, उस उसकी अहमियत को वो समझ रहे थे और उसी को फिर वो ज़ाहरे के आगे लेके चले, तो हमारे पास क्या हो गया? हमने क्या उस मिशन को पहचाने तो हमारे पास क्या हो गया? हमने क्या उस मिशन को पहचान की पहचान हमसे खो गई, या ऐसी क्या चीज़ थी जो कि हमें इसको एक वर्ड आजकल इस्तेमाल किया जाता है आइडेंटिटी क्राइसिस। आइडेंटिटी क्राइसिस एक्चुअली क्या होता है कि हम कहाँ से बिलोंग करते हैं, मैं हूँ क्या, मैं कौन सी कौम का हिस्सा हूँ, मैं किस जगह पे रहती हूँ, मैं क्या किससे अपने आप को रिलेट करती हूँ। ये जो जो इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर हम कहते हैं कि सिर्फ यूथ का ये प्रॉब्लम है कि आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार है, ऐसा नहीं है। हम सब, मैं तो अगर अपने ऊपर भी गौर करूँ तो मुझे लगता है कि वाकई हम सब शायद आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार है। अब आइडेंटिटी क्राइसिस हम इब्तदा जो करेंगे थोड़ा इसी चीज़ से हम कर लेते हैं कि ये आइडेंटिटी क्राइसिस एक्चुअली है क्या। जब भी हम अच्छा अब इसके लिए मैंने थोड़ा तीन तरीक़ों से जो है ना डिविजन की हुई है जब हम बात करेंगे एक नेशन के तौर पे, अभी मैं इस वक्त उम्मा की बात नहीं कर रही, एक हम प्रैक्टिकल मिसाल से जब समझेंगे ना दुनिया के अंदर इस वक्त क्या हो रहा है, तभी हमें थोड़ा सा सही तौर पे जो है वो तस्वीर नज़र आएगी कि आइडेंटिटी क्या होती है और क्राइसिस क्यों पैदा हो जाती है, उसके अंदर। तो सबसे पहले हम मिसाल ले लेते हैं जरा वेस्टर्न नेशन से ना, जब हम लेके चलेंगे तो वेस्टर्न नेशंस के अंदर आइडेंटिटी कैसे वो बरकरार रख रहे हैं अपना, क्योंकि हमें पता है यहाँ में जो यकीन है कि सुनने वालों में हमारे पास कुछ बाहर रहने वाले लोग भी मौजूद हैं, तो वो तो और ज़्यादा इस चीज़ को जो है वो समझ रहे होते हैं कि कितनी कल्चरल डाइवर्सिटी है वहाँ पे, कितने मुख्तलिफ किस्म के कल्चर्स वहाँ पे रह रहे हैं, एक साथ मिल के रह रहे हैं। यानी वो जो ग्लोबलाइजेशन जिसको हम कहते हैं ना कि दुनिया एक ग्लोब की तरह बन गई है, तो ऐसे वक्त में अपनी आइडेंटिटी तो फिर भी इतना मसला नहीं समझते हो,
लेकिन वो जो अगली आने वाली नस्ल है वो किस तरीके से है कि उस क्राइसिस का शिकार हो रही है, इसको हमें जो है वो समझने की ज़रूरत है। वो कॉन्फ्लिक्ट क्यों पैदा हो रहा है आखिर? तो जाहिर है कि एक चीज़ तो हमारे सामने फ़ौरन आती है कि जब कल्चरल डाइवर्सिटी होगी, हर तरफ मुख्तलिफ किस्म के लोग आपको नज़र आ रहे होंगे, एक यंग ब्लड के लिए बहुत मुश्किल काम होता है। वो अपने आप को एसोसिएट करके देख रहा होता है अपने अपने चारों तरफ जो लोग मौजूद हैं, जो चारों तरफ माहौल मौजूद है, उन सब चीज़ों से मिलके जो है वो रिलेट कर रहा होता है। और जाहिर है कि वो जिस चैलेंज, और अच्छा अब सिर्फ हम वेस्टर्न को नहीं ले, हम पाकिस्तान के अंदर भी इसी किस्म के हालात से गुजर रहे हैं इस वक्त, और हमारे साथ कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं पैदा हो रहा किसी भी किस्म का, या हम मतलब किसी भी हिसाब से हमारे यंग जो ब्लड है उसको कोई इस तरह के मसाइल का सामना नहीं करना पड़ रहा। तो ऐसा नहीं है, क्यों? इसलिए कि ग्लोबलाइजेशन जिसको हम कह रहे हैं ना, जो डाइवर्सिटी हम कह रहे हैं, वो सिर्फ वहाँ का मसला नहीं है, वो हमारा यहाँ, हमें वो ग्लोब का एक पूरा हिस्सा बना रही हैं, हमें वो चीज़ें सब कुछ दिखा रही हैं जो कि बाहर रहने वाले लोग अपने अराउंड में देख रहे हैं। हम अपने घरों के अंदर बैठ के उन्हीं सब चीज़ों को देख रहे हैं, उसी कल्चर को देख रहे हैं, उसी जबान को सुन रहे हैं, उसी क्या कहना चाहिए, हर तरह की जो उनकी एक समझ लें कि इंसानों का या कौमों का एक हमेशा से एक नफ्सियात रही है। कौमों की नफ्सियात को अगर हम स्टडी करें ना, तो ये बिल्कुल एक नफ्सियात रही है कि जो भी कौम एज के ऊपर होती है ना, जो ऊपर होती है, जो ताकतवर होती हैं कौमें, हमेशा जो वीक कौमें होती हैं ना, उनको कॉपी करने का एक माहौल पैदा हो जाता है, कल्चर पैदा का एक माहौल पैदा हो जाता है, कल्चर पैदा हो जाता है। वो चाहते हैं, वो समझने ये लगते हैं कि जब हम उनको कॉपी करेंगे, यानी जब हम, अब हम इस ज़रा सा नाम ले लेते हैं ना कि वेस्टर्न नेशंस, हमें पता है कि इस वक्त जो है वो टॉप के ऊपर हैं, वो एज पे हैं यकीनन, उनकी सोसाइटीज़, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर, उनका डिफेंस सिस्टम, उनका ज्यूडिशरी इंफ्रास्ट्रक्चर, उनका सोशल सिस्टम, इकोनॉमिकल सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम, यू नेम इट, हर चीज़ हमें इस वक्त अपने से ऊपर नज़र आती है। तो ऐसे वक्त में जो हम जैसी कौम है ना, हम जैसी का मतलब क्या हो गया, पाकिस्तान में रहने वाली पाकिस्तानी, और एक तो वैसे ही हमारे पास तो पाकिस्तानी, और एक तो वैसे ही हमारे पास तो ऐसा लगता है कि फ़ख्र करने के लिए शायद कोई चीज़ ही नहीं रही है। हम तो इस तरह के कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स का शिकार होते चले जा रहे हैं कि हमें तो, यानी हम में से हर एक ये सोच रहा है कि बस हमें मौका मिले और हम यहाँ से मुल्क को छोड़ के जो है वो यहाँ से निकल जाएँ। तो आखिर ये जो आज का मेरा पूरा जो मकसद है बात रखने का आप लोगों के सामने, वो एक उसका जो पीछे से बैकग्राउंड है ना, वो यही है कि ये जो हम इस वक्त जहाँ पे खड़े हैं, जहाँ पाकिस्तानी कौम किस तरह उस आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार हुई हुई है, और फिर उसी से फिर हम आगे लेकर चले जाएंगे कि पूरे के पूरी दुनिया के अंदर तमाम मुस्लिम्स उस आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार क्यों हो रहे हैं, क्या वजूहत है उसकी, और किस तरीके से हम, क्या नब्ज, कौन सी नब्ज है जिसके ऊपर हम हाथ रखें तो हमें जो है वो चीज़ समझ में आ जाए, वो रूट कॉज हमें समझ में आ जाए। और फिर ज़ाहिर है जब हमें किसी चीज़ के का कॉज पता चलता है, कोई डायरी से ही आगे लेके चलते हैं कि अगर हम एक ले लें ना कि नेशनल आइडेंटिटी, अगर हम किसी भी कौम की आइडेंटिटी किस चीज़ से बनती है, तो कुछ चीज़ें हैं जो कि मिला के ना किसी एक नेशन को उसकी शनाख्त दे रही होती हैं, और उनमें सबसे पहली चीज़ क्या होती है, हम सबको ही पता है, लैंग्वेज होती है ना, लैंग्वेज जो ज़बान है उनकी, उनका कल, और फिर उनका कोई जियोग्राफिक लोकेशन होता है, एक जगह रहने वाले लोग होते हैं तो उनकी एक नेशनल आइडेंटिटी होती है, कुछ बॉर्डर्स होते हैं उसमें वो रह रहे होते हैं, फिर उनकी कुछ इसी कल्चर से ही अगर हम जोड़ लें उसको, कि उनकी कुछ वैल्यूज़ होती हैं, कुछ सिविक सेंसेस होती हैं। और अब इन सारी चीज़ों को हम ज़रा बैकग्राउंड में रख के हम वेस्टर्न नेशंस को ज़रा देख लेते हैं ना, वेस्टर्न नेशंस के अंदर क्या चीज़ें, लैंग्वेज है, वो अपनी लैंग्वेज को बिल्कुल किस तरीके से कहते हैं कि इंग्लिश तो जो है वो ग्लोबल लैंग्वेज है, पूरी दुनिया के अंदर इस्तेमाल करने की जाने वाली है, हर एक जो तरक्की करना चाहता है उसे तो लाजमी है कि अब इंग्लिश को सीखेगा। अच्छा, इसमें कोई, मैं ये नहीं कह रही कि कोई बुराई है, हम सीखेगा, अच्छा इसमें कोई, मैं ये नहीं कह रही कि कोई बुराई है, हम सिर्फ इस वक्त किस चीज़ के ऊपर बात कर रहे हैं, हम बात ये कर रहे हैं कि नेश आइडेंटिटी मिलती किन चीज़ों से है। फिर उसके बाद कल्चर, हमें पता है वेस्टर्न कल्चर, अब वो सिर्फ वेस्ट का हिस्सा नहीं बना है, वो भी हमारे घरों के अंदर मौजूद है, वो भी हमारे मुल्क के अंदर मौजूद है, यानी हम उस वेस्टर्न कल्चर को अपनाने में कर रहे हैं। रिलीजन की बात कर लें तो वेस्ट के अंदर तो, वेस्ट ने तो वैसे रिलीजन को से एक सेपरेट चीज़ बना दिया है ना, वो एक वो हो गया, इंडिविजुअल मामला हो गया वेस्ट के अंदर तो, कि भाई तुम्हारी मर्ज़ी, तुम्हें जो रखना है, तुम जिस रिलीजन पर अमल करना चाहते हैं अपने घर के अंदर तुम करो, लेकिन रिलीजन जो हमारा कॉन्सेप्ट है रिलीजन का, वो तो वे ऑफ लाइफ है ना तकरीब, यानी वो कुछ हिदायत दे रहा है।
लेकिन वेस्ट ने जो रिलीजन का कॉन्सेप्ट दिया है वो सिर्फ वही जिसको हम कहें कि बस इबादत हैं, कुछ कुछ रिचुअल्स हैं जिनको पूरा करना है, ये आपका रिलीजन है, बाकी कल्चर और तारीख और जोग्राफी और वैल्यूज ये सब जो है वो हम इंसान डिफाइन करेंगे। ये वेस्ट का जो है परसेप्शन है, जो वेस्ट के अंदर वेस्टर्न नेशंस हैं, जो पूरे जो जो अफराद उस कौम के अंदर रहने वाले, वो सब इन चीज़ों को ले के आगे चल रहे हैं। और ये चीज़ें किस तरीक़े से उनके अंदर इनकल्केट की जाती हैं, ये इसके बारे में भी कोई दूसरी राय नहीं हो सकती कि एजुकेशन जो है वो की होती है किसी भी जगह पे अपनी आइडेंटिटी को प्रमोट करने की, किस तरह अपनी आइडेंटिटी को प्रमोट करने की, किस तरह से इन चीज़ों को अपने बच्चों को इंट्रोड्यूस करना है, किस तरह इनको पढ़ाना है, किस लेवल तक उनको लेके जाना है, किस सीक्वेंस के साथ उनको लेके जाना है, ये पूरा करिकुलम डिज़ाइन किया जाता है। और आप ये इस चीज़ के ऊपर मैं कुछ दिनों से रिसर्च भी कर रही थी कि किस तरह वेस्टर्न जितनी भी कंट्रीज़ हैं उसके अंदर जो करिकुलम है ना वो किस तरह डिज़ाइन किया जाता है, क्या उसके अंदर ख़ास चीज़ें रखी जाती हैं, और कि वो अपनी जो कहते हैं ना कि अपनी शनाख्त को जो है वो कायम रखें। अच्छा, अपनी शनाख्त को जो है वो कायम रखें। अच्छा, बात ये एक जो चैलेंज वेस्ट के सामने है इस वक्त, अभी हम सिर्फ वेस्ट के ऊपर बात कर रहे हैं, फिर हम इंशाल्लाह पाकिस्तान के ऊपर भी आ जाएंगे। वेस्ट के सामने जो इस वक्त चैलेंज है ना वो क्या है, वो डाइवर्सिटी है, क्योंकि उन्होंने जिस तरीक़े से डाइवर्सिटी किस तरह की, कितने ही हमें पता है कि पाकिस्तानी बंगाली मुसलमान इस तरह की, कितने ही हमें पता है कि पाकिस्तानी बंगाली मुसलमान और अरब और फ़लस्तीनी और चाइनीज़ और जापनीज़, हर तरह के अफराद इन मुल्कों के अंदर मौजूद हैं, उनको नेशनैलिटी भी देते हैं वो लोग। और क्यों? क्योंकि उनको मैन पावर चाहिए, उन्हें लेबर चाहिए, तो लेबर जो है वो पूरी दुनिया से मंगवाते हैं, और अपने लिए मुजाहरे के तरक्की के दरवाजे सारे खुल रहे हैं, उनकी भी तरक्की होती है, वो एक अच्छे सेफ माहौल के अंदर रह रहे हैं, तो वो एक अपनी अलग बात है। लेकिन बहरहाल कि वेस्ट का जो तरीक़ाकार है ना वो यही है कि वो पूरी दुनिया से उसमें आए हुए लोग हैं, और हर तरह के कल्चर को हर तरह के रिलीजन को लेकर आए हुए लोग हैं। तो अब इन चीज़ों के साथ अपनी आइडेंटिटी को कैसे बरकरार रखना है स्कूल्स के अंदर, मैं सिर्फ ये आपके सामने बात रखूँगी कि अपने स्कूल्स के अंदर वो अपनी तारीख को किस तरह पढ़ाते हैं। ये वैसे तो ज़ाहिर है कि हम लैंग्वेज और कल्चर इन सब चीज़ों पर बात कर सकते हैं, लेकिन मेन फोकस हम इस लेक्चर के अंदर जो है ना ये रखेंगे कि वो किस तरह अपनी तारीख को लेकर जाते हैं, और हर चीज़ से, चाहे वो लैंग्वेज पढ़ा रहे हो, चाहे किसी चीज़ का ऑब्जेक्टिव अपने उसका ऑब्जेक्टिव हमेशा क्या होता है कि वो वैल्यूज़ इनकल्केट करना, सिविक सेंस इनकल्केट कर देना अपने बच्चों के अंदर। और इसीलिए हम आज देखते हैं ना कि क्या एक ज़रा हम अमेरिका के अंदर हमारे ही पाकिस्तानी जाते हैं और किस तरह लाइन में लगे हुए खड़े होते हैं, कोई ऐसा नहीं होता कि किसी को जल्दी हो रही हो कहते हैं, कोई ऐसा नहीं होता कि किसी को जल्दी हो रही हो, ट्रैफिक जैम है, कोई ऐसा नहीं होता कि इधर से उधर जो है वो अपनी लेन चेंज करने करके जो है वो दूसरे को क्रॉस करने की कोशिश कर रहा हो, या ट्रैफिक सिग्नल को जो है वो तोड़ के जो है वो आगे निकलने की कोशिश कर रहा हो। हमारे ही पाकिस्तानी होते हैं जो यहाँ पे जो है ड्राइव कर रहे होंगे तो बिल्कुल ही उनका अंदाज़ अलग होता है, लेकिन वहाँ पे जो होता है वो बिल्कुल ही ऐसी क्या का अंदाज़ अलग होता है, लेकिन वहाँ पे जो होता है वो बिल्कुल ही ऐसी क्या चीज़ होती है जो उनको इतना तब्दील कर देती है। तो ये चीज़ हमें समझने की है कि वो उनका जो जो पूरा जो सिस्टम बना हुआ है ना, और ज़ाहिर है कि जब एक चीज़ पूरी सिस्टम के अंदर आ जाती है तो अब जो लोग वहाँ के रहने वाले होते हैं उस सिस्टम को फॉलो कर रहे होते हैं, और उनको कोई इसमें परेशानी भी नहीं होती उसको वो, क्योंकि वो एक हर एक को ऐसे करता हुआ देख रहे हैं, तो उस चीज़ को वो फॉलो करना उनके लिए आसान हो जाता है। तो इसीलिए हम जो आज कहते हैं ना, जो भी हम का बात कर रहे होते हैं कि यार वेस्ट के अंदर क्या वैल्यूज़ है, हमारे मुसलमानों के अंदर तो कुछ भी नहीं है, तो असल बात यही है कि वैल्यूज़ इनको शुरू से बचपन से वहाँ पर सिखाई गई हैं। हम अपने एंगल से अगर अपने पर्सपेक्टिव से देखें ना, तो ये वैल्यूज़ वो वैल्यूज़ हैं जो कि एक इंसान अपने हिसाब से जो है, या ये कौम जो है वो अपने लिए कोई डिसाइड कर रही होती है, और इन वैल्यूज़ को फिर ये आगे जाके क्या कह देते हैं कि ये सारी वैल्यूज़ रिलेटिव हैं। आज ये वैल्यूज़ हैं, आज से 5 साल ये वैल्यूज़ चेंज यानी चेंजेबल हैं, इनको आप चेंज कर सकते हैं, आप अपने अपनी ज़रूरत के हिसाब से जो है वो इनको जैसा चाहे तब्दीली लेकर आ सकते हैं। और ज़ाहिर है कि इस पर मुझे मिसाल देने की ज़रूरत नहीं है, हमें पता है कि किस तरीक़े से वेस्ट ने LGBT का जो है पूरा एक फ़िज़ा पैदा की, और मतलब अभी अब तो खैर बहुत अरसा हो गया इस पैदा की, और मतलब अभी अब तो खैर बहुत अरसा हो गया इस चीज़ को, अब तो हमारे पास ये फ़िज़ा जो है वो माशाल्लाह से आ चुकी है, यानी हमारे मतलब मुसलमान कौमों के अंदर जो है ये वाली चीज़ें अब लाई जा रही हैं, बल्कि ले आए हैं हम
हमारे पास भी ये सारे मसाइल जो है वो पैदा होना शुरू हो गए हैं, हमारे घरों के अंदर ये वबा जो है वो पहुँचनी जो है वो पैदा होना शुरू हो गए हैं, हमारे घरों के अंदर ये वबा जो है वो पहुँचनी शुरू हो गई है। और उसका मकसद हम ये समझ लें, उसका कॉज समझ लें कि असल चीज़ ये कि वैल्यूज़ को समझ लिया गया है कि रिलेटिव है। तो अब क्योंकि अब इंसानों ने जो है वो बड़ी तरक्की कर ली है और अब इंसानों की जो है वो शऊर जो है वो बड़ा बेदार हो गया है, तो इस शऊर के साथ जो है वो शऊर जो है वो बड़ा बेदार हो गया है, तो इस शऊर के साथ कोई हर्ज नहीं है कि जो है वो लड़की लड़की से शादी कर ले या लड़का लड़के से शादी कर ले। तो ये तो एक मिसाल दी है। इसी तरह हर किस्म के मैदान के अंदर जो भी वैल्यूज़ होंगी वो रिलेटिव बना दी गई हैं। तो यानी वेस्ट का जो कल्चर है, वेस्ट की जो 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 तरीक़ेकार है उसमें ये चीज़ की जो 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 तरीक़ेकार है उसमें ये चीज़ जो है वो ख़ास तौर पर है। लेकिन अब हम ज़रा सा चलें। अच्छा, नेक्स्ट अब हम जो बात अपने सामने रखते हैं कि किसी भी जो मैंने कहा था ना कि हम ख़ास तौर पे जो आज के लेक्चर के अंदर है वो ये देखेंगे कि एजुकेशन, आज के लेक्चर के अंदर है वो ये देखेंगे कि एजुकेशन को किस तरीक़े से इस्तेमाल किया जाता है किसी भी आइडेंटिटी को सेव करने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए। तो वेस्टर्न नेशंस ने क्या किया है, उन्होंने सबसे पहली चीज़ तो जो मुझे जो मेरी अपनी फाइंडिंग्स थी ना वो ये आपके सामने शेयर करूँ कि अपनी पॉलिटिकल करने के लिए यानी अपने जनरेशन को जो ज़ाहिर हर कौम को चाहिए कि वो अपने को अपना नेशनलिज्म का जो एक कॉन्सेप्ट है ना वो अपनी जनरेशन को देना है। नेशनलिज्म नहीं होगा, नेशनलिज्म का क्या मतलब है, कौमियत, कौमियत परस्ती। तो इस कौम से मोहब्बत होगी तभी तो जो है वो जो वहाँ के रहने वाले लग जाएंगे, वो चाहे वो किसी वो जंग के मैदान के अंदर हो, चाहे वो अपने जिस भी इल्म के मैदान के अंदर हो या चाहे कुछ भी हो, वो अपने कौम के लिए काम कर रहे होंगे, यानी कौमियत परस्ती जिसको हम कहते हैं। अब इसके लिए जो वेस्ट ने इस्तेमाल किया, ये वेस्ट ने नहीं किया, पूरी दुनिया के अंदर यही होता आ रहा है, हमेशा से ये होता आ रहा है कि हिस्ट्री को जो है ना सबसे ज़्यादा टारगेट किया जाता है और ख़ास किया जाता है। और ख़ास तौर पर नेशनलिज्म के लिए कौन सी हिस्ट्री चाहिए होती है, पॉलिटिकल हिस्ट्री, यानी कब वो नेशन बनी है, कैसे उसका वजूद में आया है, किस तरह वो आगे बढ़ी है, कैसे उसने, जैसे हम पढ़ते हैं, हम अपनी मिसाल ले लें, हमें पता है पाकिस्तान में रहते हैं, हम मुताला पाकिस्तान कैसे माशरती उलूम के अंदर तारीख, यानी ये कितना अहम सब्जेक्ट होता है ना स्कूलों के अंदर, तारीख, यानी ये कितना अहम सब्जेक्ट होता है ना स्कूलों के अंदर। और एक चीज़ हम सबको, एक और भी चीज़ हम सब यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह सब बाशऊर लोग हैं, हमें ये भी पता है कि हिस्ट्री कभी भी जो है वो ये नहीं कह सकते अनबायस्ड है, बहुत ही न्यूट्रल हिस्ट्री हमें नहीं मिलेगी कहीं पे भी, हिस्ट्री इज़ ऑलवेज बायस्ड, किसी ना किसी एक का पर्सपेक्टिव हमारे सामने हिस्ट्री के अंदर आता है। अब वेस्ट ने क्या किया है, ठीक है, उन्होंने उनके डेमोक्रेटिक सिस्टम ने जो कि एजुकेशन के अंदर भी उनका वही डेमोक्रेटिक सिस्टम मौजूद है, तो वो कहते हैं कि बच्चों को राय देने की आज़ादी हो, बच्चों को ओपिनियन अख्तियार करने की आज़ादी हो, लेकिन उसके साथ साथ उनके करिकुलम के अंदर, तो उनके हिस्ट्री के करिकुलम के अंदर वो स्टार्ट कहाँ से करते हैं, वो कॉलोनाइजर्स की अचीवमेंट से स्टार्ट करते हैं। अच्छा, यहाँ मैं थोड़ा सा जो है वो अमेरिका की हिस्ट्री की तरफ जाऊँगी, बहुत ज़्यादा नहीं जाऊँगी कि आप लोग बोर ना हो, मुझे नहीं पता वैसे ही बहुत लंबा हो रहा है ये लेक्चर, लेकिन खैर हम कोशिश कर लेते हैं कि थोड़ा शॉर्ट में कि बात किया था। तो ऐसे अमेरिका को भी इन्हीं वेस्ट के ब्रिटिश के कॉलोनाइजर्स थे जो इन्होंने आके अमेरिका को आबाद कर दिया। इस अमेरिकन हिस्ट्री को जो जो पढ़ाई जाती है स्कूलों के अंदर बच्चों को, वो सबसे ज़्यादा सबसे पहली तो उन वेस्ट यानी वो क्या क्या बता रहे होते हैं कि जो ये कॉलोनाइजर्स आए थे तो इस वक्त यहाँ पे इंतहाई वो जो तो इस वक्त यहाँ पे इंतहाई वो जो काले रहते थे अफ्रीकन जो भी रेड इंडियंस थे, इंतहाई जाहिल और इंतहाई यानी कोई किसी कस्म की उनके पास कोई कल्चर किसी कोई कोई के नाम का भी नहीं था उनके पास, यानी वो इंतहाई बैकवर्ड कस्म की कौम थी। और ये ब्रिटिश आए थे, वेस्ट आया था यहाँ पे, उन्होंने यहाँ पे कल्चर और सिटीजन आया था यहाँ पे, उन्होंने यहाँ पे कल्चर और सिटीजनशिप और ये सारी चीज़ें प्रमोट करनी शुरू की थी। लेकिन अगर हम अगर थोड़ा सा डीप के अंदर चले जाएँ तो हमें पता है कि अमेरिका जो है वो एक्चुअली किस चीज़ के ऊपर बना है, वो रेड इंडियंस के खून के ऊपर बना है। हमें ये पता है कि उनको इन क्या समझा गया जैसे बिल्कुल एनिमल लाइक, उनको इन क्या समझा गया जैसे बिल्कुल एनिमल लाइक क्रिएचर्स हैं, कोई सिविक वैल्यूज़ नहीं है उनके एग्जिस्टेंस। और मतलब एक और ख़ास बात जो मुझे पता चली वो क्या कि वो ये कहते हैं कि इन रेड इंडियंस की जो एग्जिस्टेंस है वो कितनी ज़रूरी थी इस वक्त इंडिपेंडेंट अमेरिका बनने के लिए, यानी इस वक्त जो जो अमेरिका इंडिपेंडेंट अमेरिका बनने के लिए, यानी इस वक्त जो जो अमेरिका जो इस वक्त मौजूद है
वो पढ़ाते हैं उन सारे कालों के बारे में, लेकिन किस तरीके से, यानी उन रेड इंडियंस के बारे में किस तरीके से कि ये इनह्यूमेन और इग्नोरेंट और एनिमल लाइक क्रिएचर्स जो होते हैं जिनके पास किसी किस्म की कोई नॉलेज नहीं, अगर ये नहीं होते तो उसके उसके नॉलेज नहीं, अगर ये नहीं होते तो उसके उसके नहीं, वो इवेंट्स नहीं पेश आते, ये कहना चाहिए कि वो सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स अगर नहीं होते कि किस तरह उनको जो है वो पहले ग़ुलाम बनाया गया, फिर ग़ुलाम से जो है वो वेस्ट का आना, और फिर वेस्ट वही ज़ाहिर है कि वेस्ट आया है, फिर ग़ुलाम बनाया गया, फिर उसके बाद किस तरीके से वेस्ट ने इसी इसी वेस्ट के अंदर से ही कुछ लोग उठे, उन्होंने इन कॉलोनाइजर्स के ख़िलाफ़ जो है वो बड़े अलम बुलंद किया, जिसमें अब्राहम लिंकन का नाम सबसे आगे आता है, और फिर उसके बाद एक क्रिएशन ऑफ इंडिपेंडेंट अमेरिका जो है वो हमारे सामने आती है कि अच्छा भैया अब अमेरिका जो है वो बन गया है, यानी उनका इंडिपेंडेंस डे एक जो बनाया जाता है वो एक्चुअली क्या चीज़ था, उनका जो एक ज़ाहिर है वो कैपिटलिज्म का दौर था, तो उसमें जो जुल्म का एक वो सारा दौर था उसको ख़त्म करके अब डेमोक्रेसी जो है वो लेकर आ गई थी वहाँ पर। अच्छा, दूसरी तरफ एक और चीज़ है जो कि बहुत ही जो नज़र आई उनके करिकुलम के अंदर, वो कि होलोकॉस्ट के बारे में कंपल्सरी टॉप चीज़ को पढ़ा रहा है। हमें पता है होलोकॉस्ट क्या चीज़ है, थोड़ा से बेसिक्स में जिनको नहीं मालूम है उसके बारे उनको के सामने पेश कर दूँ कि हिटलर जो है वो दुनिया के अंदर सबसे बड़ा विलन के तौर पर पोर्ट्रे किया जाता है पूरी दुनिया के अंदर। और अच्छा, इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी कोशिश की थी मालूम करने की कि आखिर कोई तो जगह होगी जो कि हिटलर को कोई कौम तो नहीं मिली, आप लोगों को अगर कोई पता चला हो तो ज़रूर बताएं। अच्छा, लोगों के दिलों के अंदर कोई कोई है जो दब दब के या कहना चाहिए डर डर के हिटलर को जो है वो हीरो समझ लेते हैं, लेकिन वो यह क्या है कि ज़ाहिर है कि पूरी कौम जब एक बात कर रही हो उनमें से कुछ लोगों के कुछ ख्याल आते हैं तो वो अपने आप अपने ख्याल को थोड़ा दबा के रखते हैं, तो इसी तरह का कुछ मुझे कॉन्सेप्ट। लेकिन बहरहाल हिटलर ने किया क्या था, यहूदियों का कत्लेआम किया था, और इस पूरे इवेंट को होलोकॉस्ट कहा जाता है, इतनी बुरी तरीके से यहूदियों को मारा था। यकीनन ये बात नहीं है कि उसको किसी भी तरीके से सपोर्ट किया जाए, लेकिन बहरहाल हिटलर का कॉन्सेप्ट यह था कि ये कौम ऐसी है कि इसको लाजमी ख़त्म कर देना चाहिए, यानी इसके साथ बदतरीन सलूक करना चाहिए, ख़त्म कर देना चाहिए, यानी इसके साथ बदतरीन सलूक करना चाहिए। और ये जो यहूदियों की और ईसाइयों की ये जंग है, ये आज की नहीं है, ये तो एक बड़ा पुराना एक चलता चला जा रहा है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर से लेकर और अब तक हम यहाँ पे बैठे हैं। लेकिन अब पता नहीं किस तरीक़े से कहते हैं कि क्या कहते हैं कि कहते हैं कि क्या कहते हैं कि पता नहीं हुनूद की जहाँ पन जाए यहूद में, कुछ इस तरह का जहन में नहीं आ रहा, लाना बाल का एक शेर है कि किस तरीक़े से जो पूरी मगरब की जान है ना इस वक्त वो पूरे पन जाए यहूद के अंदर किस तरीक़े से इस वक्त मौजूद है, ये असल में हैरानी की बात है। वरना बहरहाल ये जो दुश्मन असल में हैरानी की बात है वरना बहरहाल ये जो दुश्मनी इनके दरमियान आपस में चलती रही है वो हमेशा से जो है वो कायम तो रही है, लेकिन बस अब वही है कि जिसने अब मटीरियलिज्म को अपना खुदा बना लिया है, मादे को खुदा बना लिया है, पैसे को खुदा बना लिया है, दुनियावी तरक्कियों को खुदा बना लिया है तो ऐसी जगह पर जहाँ पर जिसके पास जितना ज़्यादा मैटर है, जितना जिसके पास कैपिटल है, यकीनन वही जो है वो खुदा बना हुआ है। तो इसी एक वजह है कि वो किस तरीक़े से हिटलर के दौर के अंदर उनको कत्लेआम उनका किया गया था इसी वेस्ट के अंदर, अब वो जो अपने स्कूल्स के अंदर उस हिटलर को पढ़ा रहे हैं, होलोकॉस्ट को पढ़ा रहे हैं, वो सिर्फ क्यों पढ़ा रहे हैं, किस तरह पढ़ा रहे हैं, क्या दे के पढ़ा रहे हैं कि हमने ये जो काम था ये इंतहाई गलत किया गया था। यानी असल में होलोकॉस्ट भी ऐसा होता है, ऐसा महसूस होता है कि वो जो माइनॉरिटी इस वक्त जो खुदा बनी हुई है किस वजह से, कैपिटल की वजह से, क्या होनी चाहिए उनके दिलों के अंदर, क्या चीज़ किस तरीके से जानी चाहिए, कैसे उन्होंने उसको चीज़ को कंट्रोल किया हुआ है। तो बहरहाल खैर ये अपनी जगह है, उसको जो वो जो तरी जो उसका ऑब्जेक्टिव रखते हैं उस होलोकॉस्ट का, वो हमेशा क्या रखते हैं कि ये मोरल्स सिखाए जाएँ कि इस तरीके की गलत काम जो है वो नहीं होने चाहिए कभी भी, हिस्ट्री के अंदर जो गलतियाँ हमने की उसको हमें नहीं दोहराना है कभी भी। तो इसी हवाले से ये हिटलर को जो है वो विलन के तौर पे पेश कर रहे होते हैं। और बाकी कॉलोनाइजर्स, हमने क्या बात की थी, वेस्टर्न जो कॉलोनाइजर जो आए थे, जिन्होंने रेड इंडियंस का खून किया था, जिन्होंने उनका कत्लेआम किया था, जिन्होंने उनको कैद में डाला था, उनको पिंजरों में बंद करके रखा था, तो ये एक चीज़ हमें क्या समझ में आ रही है कि नेशनलिज़म पढ़ाने का ख़ास तरीक़ा है। और ये बड़ी गवर्नमेंट कंट्रोल्ड करिकुलम होता है हमेशा, यानी गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि हिस्ट्री किस तरीके से पढ़ानी है स्कूलों के अंदर, ख़ास तौर पे
ठीक है, एक एक लेवल आ जाता है, आप कॉलेज में आ गए, हाई स्कूल के अंदर आ गए, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर आ गए, तो आपको थोड़ी डेमोक्रेसी दे दी जाती है, यानी वहाँ पे आपको क्रिटिकल थिंकिंग की इजाज़त मिल जाती है कि अच्छा ठीक है, अब आप दूसरे पर्सपेक्टिव्स भी पढ़ लें, दूसरे क्या कह रहे हैं, दूसरी बातें इसके बारे में, इस इवेंट के बारे में क्या है। लेकिन स्कूल के अंदर तो ज़ाहिर है कि जो बच्चे को पढ़ाया जाएगा वो उसके दिल के अंदर और उसके दिमागों के अंदर बैठेगा अच्छी तरीके से, तो अच्छी बिठाई जाती है, यानी अपना पर्सपेक्टिव दे दिया जाता है स्कूल्स के अंदर। तो ये चीज़ है जो कि मैंने आपके सामने रखी है, ठीक है। तो अब दूसरी चीज़ हम जो आप फाइनल हम वेस्ट के हवाले से बात करें कि वही जो हम बात कर रहे थे कि ग्लोबलाइजेशन उनके नेशनल आइडेंटिटी के लिए थ्रेट था और उसके लिए उन्होंने क्या काम किया, मॉरल्स को और वैल्यूज़ बेस्ड आइडेंटिटी उन्होंने भी, उन्होंने कहा कि जो ह्यूमन वैल्यूज़ है ना वो तो एक ही है, चाहे आप किसी कुछ भी हो, आप पाकिस्तानी अमेरिकन बन जाएँ, आप पाकिस्तानी कैनेडियन बन जाएँ, आप कहीं भी जाएं, आपको आपको उस जगह की नेशनैलिटी हम आपको दे रहे हैं, आप बस इस मुल्क के वफादार रहें। कनाडा में जाने वाले लोगों को पता होगा कि किस तरीके से वो साइन करते हैं और कैसे वो जुमला उसका पार्ट है, उनका जो जो भी सिग्नेचर होता है, जो उनके इमिग्रेशन का वो मिलता है, क्या कहते हैं उसे, मुझे भी इतनी तफसीली पता, लेकिन बहरहाल ये कि उसके अंदर के हम हमेशा इसके वफादार रहेंगे। तो बहरहाल वफादार रहना नहीं, इसमें कोई बुराई भी नहीं है, लेकिन बहरहाल ये कि ये वफादारी किस तरीक़े से फिर उसके बाद आगे की नस्लों के अंदर कैसे पैदा की जाएगी, लेकिन भारत ये कि ये वफ़ादारी किस तरीक़े से फिर उसके बाद आगे की नस्लों के अंदर कैसे पैदा की जाएगी एजुकेशन के ज़रिए, और हिस्ट्री को कैसे पढ़ाना है उसके ज़रिए से। तो यानी अब अगर हम ये कहें कि पॉलिटिकल हिस्ट्री अगर हम को अगर हम कुछ चीज़ों के ऊपर डिवाइड करते हैं, तो सबसे पहले तो द स्ट्रगल इट्सेल्फ, यानी जब हम हिस्ट्री को अगर हम कुछ चीज़ों के ऊपर डिवाइड करते हैं, तो सबसे पहले तो द स्ट्रगल इट्सेल्फ, यानी जब हम हिस्ट्री पढ़ाएंगे बच्चों को, तो एक तो ये कि वो हिस्ट्री कैसे शेप हुई ना, क्या स्ट्रगल थी, क्या क्या काम किए गए उसके अंदर, क्या इवेंट्स पेश आए, फिर तो उसके बाद अगर हम फिर उसके बाद क्या की जाती है, इंडिपेंडेंस हासिल हो गई वो जो नेशनल, उसके बाद क्या की जाती है, इंडिपेंडेंस हासिल हो गई वो जो नेशनल डे मनाया जाता है, अमेरिका का भी है हमारा भी है, तो यानी स्ट्रगल पहले वो कैसे यहाँ तक पहुँचे, फिर वो इंडिपेंडेंस डे, फिर जब इंडिपेंडेंस डे की बात होती है तो उसके बाद कोई यकीनन जब मुल्क बना है या कोई नेशन कोई जिस केम इनटू बीइंग, तो पटन सिटी होगा जहाँ से पूरी उस नेशन को रन किया जाएगा, जहाँ पर उसके सारे ऑफिसर्स डाले जाएंगे, जहाँ सारा के सारी गवर्नमेंट के जो जो काम होंगे, जो एरिया होगा, वो सारा कुछ जो है वो गवर्नमेंट वहाँ से उसको जो है वो चला रही होगी पूरे हुकूमत को। फिर उसके बाद अगली चीज़ जो इंतहाई इंपॉर्टेंट वो उसका कॉन्स्टिट्यूशन होगा कि आप उस मुल्क होंगे वहाँ पर क्या तरीक़ेकार होंगे, तो वो जो कोड्स हैं वो सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट बन रहे होते हैं। तो ये चार चीज़ें हम अपने जहन के अंदर रखें, द स्ट्रगल इट्सेल्फ, फिर यानी द हिस्ट्री इट्सेल्फ, और इंडिपेंडेंस डे जो उनका नेशनल डे कहलाएगा, फिर कैपिटल सिटी और द कॉन्स्टिट्यूशन। तो ये चार चीज़ें मिलकर किसी भी मुल्क की किसी भी हिस्ट्री, जब भी इसमें इन चार चीज़ों के अंदर जब भी कॉन्फ्लिक्ट पैदा होता है, तो हमेशा फिर क्या होता है, आइडेंटिटी क्राइसिस पैदा होता है। तो यहाँ तक मैं जो आपको लेकर आई हूँ, वो असल में इसका मकसद क्या था कि हम जब बात कर रहे हैं कि आइडेंटिटी क्राइसिस की वजह क्या है, तो जब भी कॉन्फ्लिक्ट होगा किन चीज़ों के अंदर, कि हिस्ट्री के कोई आके खड़ा हो और उस स्ट्रगल के ऊपर ही कोई सवालिया निशान डाल दे, कोई ये कह दे कि ये तो पर्सपेक्टिव कोई दूसरा आप देखें ना, आप आखिर अब जैसे हम एक समझने के लिए बात करें, पाकिस्तान और इंडिया की, हम पाकिस्तान के बनने की 14 अगस्त की बात करते हैं, वो हमारा अपना एक पर्सपेक्टिव है कि किस तरीक़े से मुसलमानों ने मेहनत की, लेकिन क्या उसमें इंडिया का अपना पर्सपेक्टिव नहीं है, क्या उसके अंदर उन अंग्रेज़ों को कोई पर्सपेक्टिव नहीं होगा। तो अगर स्कूल एज के अंदर हम बच्चों को वो पर्सपेक्टिव्स बताने शुरू कर दें कि देखो एक इंडिया का पर्सपेक्टिव और एक अंग्रेज़ों का पर्सपेक्टिव और एक तुम्हारा पर्सपेक्टिव, ये तीन पर्सपेक्टिव जब आप सामने आ रहे, इंडिया का पर्सपेक्टिव और एक अंग्रेज़ों का पर्सपेक्टिव और एक तुम्हारा पर्सपेक्टिव, ये तीन पर्सपेक्टिव्स जब आप सामने आ जाएँ स्कूल के अंदर जो बेस्ट नहीं कर रहे, राइट हमने शुरू में ही बात किया, जो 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 मेरी एटलीस्ट फाइंडिंग्स हैं वो ये कि बेस्ट ये काम नहीं कर रही कि वो दुनिया भर के पर्सपेक्टिव्स जो है वो अपने बच्चों को ला के दे रही है। वो क्या करती है, वो सिर्फ जो हीरो है उनका जो है वो अपने बच्चों को ला के दे रही है। वो क्या करती है, वो सिर्फ जो हीरो है उनका वो हीरो दिखाती है, जो उनका विलन है वो उसको विलन बताती है, और फिर उससे वो लेसन दे देती है कि देखो ये क्यों हीरो है, इससे हमें ये मिलेगा, जो विलन है तो अब तुम्हें ये काम नहीं करना। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम अपने बच्चों के साथ जो सबसे जो अफसोस के साथ कि हमने इसी के अंदर कॉन्फ्लिक्ट सबसे पहले किया, हमने अपने अपने बच्चों से वो आइडेंटिटी छीन ली है, वो तारीख छीनने की हम कोशिश कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, हम पीछे से अब एक और सिंपल सी मिसाल, आजकल पिछले कुछ दिनों के अंदर
बांग्लादेश के हवाले से कितनी बात हो रही थी ना, हम अपने बचपन में जब बांग्लादेश के बारे में जब भी पढ़ते थे, मैंने ढाका डूबते थे लोगों ने, तो मतलब एक एक कॉन्सेप्ट था, कभी भी ऐसा नहीं हुआ था कि हमें, ठीक है कि एक एक मिसहैप था, एक बुरा बुरा वक्त था जो कि उस पूरी कौम के ऊपर आया था, लेकिन हमने उस वक्त में भी अफसोस ज़रूर हुआ कि हमारी फ़ौज ने किस तरीके से हथियार डाले, लेकिन नफ़रत अब बैठ के हम इस वक्त एनालाइज कर रहे हैं, इस वक्त हम बातें कर रहे हैं, हम मीडिया के अंदर बैठ के बातें कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि हमारी फ़ौज ने ये सब कुछ किया। यकीनन ये पर्सपेक्टिव होगा, यकीनन ऐसा हुआ होगा, मैं ये नहीं कह रही कि फ़ौज जो है वो बिल्कुल हर चीज़ से मुबर्रा है, ऐसी बात नहीं है, ये भी सब चीज़ें, लेकिन हर चीज़ के चीज़ को किसी के सामने प्रेजेंट करने का कोई ना कोई वक्त होता है। अगर हम अपने बच्चों के सामने ये चीज़, ये जो जो उनका प्राइड है ना, ये छीन लेंगे, जब हम उनकी प्राइड, उनकी हिस्ट्री है ना, उनकी तारीख है। मुझे तो ये याद है कि जब मैं अपने बच्चों बचपन के अंदर राशिद मिनास और ये इन सब हीरोज़ को पढ़ती थी, तो मतलब एक वाकई एक फ़ख्र था, एक फ़ख्र समझते थे हम कि ये हमारे फ़ख्र, ये वो लोग हैं जिनके ऊपर हमें फ़ख्र है। लेकिन अब हमने अपने बच्चों के साथ क्या किया है, हमने वो फ़ख्र छीनना शुरू कर दिया है, हमने वो तारीख छीननी शुरू कर दी है जो हमारे बच्चों के पास थी। यानी वो फ़ख्र अब कोई भी नहीं बचा, अब सिर्फ हम क्या कर रहे होते हैं, हम सिर्फ अपनी तारीख पे भी अफसोस कर रहे होते हैं। हाँ, ऐसा ना होता कब, हम सिर्फ अपनी तारीख पे भी अफसोस कर रहे होते हैं। हाँ, ऐसा ना होता कब, बल्कि इतनी तक इस इतनी बड़ी बात हम बैठ के मीडिया के ऊपर कह देते हैं कि पाकिस्तान तो गलत बन गया, पाकिस्तान ना बनता तो भी क्या होता, तो मतलब अच्छा खासा हम साथ मिल के रह रहे थे। ये जुमले कोई नए नहीं हैं आपको, आप सुन लेंगे अभी भी कहीं पर भी आप बैठे किसी गैदरिंग के अंदर, ये साथ मिल के रह रहे थे। ये जुमले कोई नए नहीं हैं आपको, आप सुन लेंगे अभी भी कहीं पर भी आप बैठे किसी गैदरिंग के अंदर, ये बात आप नॉर्मल अब आप लोगों के ज़मानों से सुनेंगे। मीडिया को भी छोड़ दें, अब आप घरों के अंदर ये बातें अब होनी शुरू हो गई हैं, आपके बच्चों ने ये बातें, अब बच्चे क्या बड़ों ने ये बातें कर रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि बच्चे तो फिर क्या उससे असर ले रहे होंगे, तो क्या हम इस क्राइसिस कहेंगे या नहीं कहेंगे। अच्छा, फिर दूसरी चीज़ फिर लैंग्वेज की हम बात कर लेते हैं, ठीक है ना। कुछ चीज़ें थी जो हमने सामने रखी थी कि आइडेंटिटी इससे मिलके बन रही होती है, तो अब लैंग्वेज, अब हमारी लैंग्वेज क्या है, उर्दू है, लेकिन पता चला है कि उर्दू क्या वाकई हमारी लैंग्वेज उर्दू है। पहले तो हम इसी के पहले अच्छी तरीक़े से जो है ना वो इसके ऊपर अपने आप को जवाब दे दें, मतलब इतनी कन्फ्यूज़ हैं हम लोग के ऑफिशियल लैंग्वेज तो यकीनन हमारी इंग्लिश है, लेकिन हम लिटरली छोटे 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 बच्चों की माएँ हैं, पता नहीं सही माएँ हैं, पता नहीं समझ नहीं आता। यानी हम सब का ये हाल है, मैं ये नहीं कह रही किसी के ऊपर मैं नहीं उंगली रखूँगी कभी भी, लेकिन हम सब ये देखें कि किस तरीके से हमारा जो एक जहन बना हुआ है ना, जहन ही तो बना हुआ है, एक जहनियत है ना हम सब की, कि हम ये कहते हैं कि हमारा बच्चा अगर अंग्रेज़ी में बात नहीं करेगा, जहन ही तो बना हुआ है, एक जहनियत है ना हम सब की, कि हम ये कहते हैं कि हमारा बच्चा अगर अंग्रेज़ी में बात नहीं करेगा तो फिर ये तो पूरी सोसाइटी में मूव करने के काबिल नहीं रहेगा। तो इंग्लिश मीडियम स्कूल में तो हम कराएंगे, लेकिन हम अपने घरों के अंदर भी, मदर टंग हम किसको कहते हैं, घर में बोली जाने वाली ज़बान, माँ की ज़बान यकीनन है, लेकिन वो घर में बोली जाने वाली ज़बान, घर में बोली जाने वाली ज़बान, माँ की ज़बान यकीनन है, लेकिन वो घर में बोली जाने वाली ज़बान है। तो हमने तो वो उर्दू जो हम जिस ज़बान को लेकर इस मुल्क के अंदर आए थे, हमने कहा था ये उर्दू है हमारी ज़बान, तो हमने तो उसी को ही कन्फ्यूज़ कर दिया अपने बच्चों को। अब हमारे पास यानी उस वो जो लैंग्वेज हम अब हमारे ज़माने तक थोड़े सा फिर भी पता चला है कि ऑफिशियल लैंग्वेज से लेकर मदर टंग तक भी जो है वो इंग्लिश हो गई है। बच्चे आपस में तो शायद उर्दू में बात करना ही भूल गए, अब तो अंग्रेज़ी ये चीज़ लाजमी है कि बच्चे आपस में जब दो चार बच्चे बैठे हुए हों तो वो अंग्रेज़ी ही बोल रहे होंगे। फिर एक और अच्छा ऐसी लैंग्वेज के बाद हम कल्चर की बात कर लेते हैं ना, ड्रेसिंग ड्रेसिंग की बात कर रहे थे, कल्चर क्या चीज़ होती है, ड्रेस हमारा लिबास कैसा है, उसी में बल्कि ज़बान भी कल्चर के अंदर ही शामिल होती है, ज़बान आपका, ड्रेस आपकी, रहन सहन आपके, त्यौहार, ये सारी चीज़ें हम इन सब पे गौर कर लें, हम मतलब हमारी क्या आइडेंटिटी है। फिर बात वहीं पर आ जाती है ना, आखिर हमारी आइडेंटिटी है क्या, क्या हम वेस्ट से रिलेट करते हैं अपने आप को, या हम पाकिस्तान से रिलेट करते हैं अपने आप को, या हम ये समझ रहे हैं कि अब दुनिया क्योंकि एक ग्लोब है तो अब हम बस इस ग्लोब का एक पार्ट हैं, और इस ग्लोब के अंदर जो इस वक्त कहना चाहिए कौमें हैं उन सब के ग़ुलाम हैं हम, और अब हम उस ग़ुलामी की इस जहनियत को बदलने से बिल्कुल कासर हैं, अब हम उनका उनके उनका लिबास पहनेंगे तो ही हम
तरक्की याफ्ता कहलाएंगे, जब उनकी तरह बोलेंगे तो ही हम तरक्की याफ्ता कहलाएंगे, जब उनकी तरह हम रूल करेंगे हुकूमत तरक्की याफ्ता होंगे, जब हम उनकी तरह पढ़ाएंगे तभी तरक्की याफ्ता होंगे। उनका जो टेक्स्ट है, जो सिलेबस है, जैसे वो एग्ज़ाम लेते हैं, जिस तरह वो पढ़ाते हैं, उस तरह हम पढ़ाएंगे तभी हम तरक्की याफ्ता होंगे। तो मतलब ये हम अपने आप को आज अभी इस वक्त जवाब देना कि असल में है क्या, हम क्या समझ रहे हैं, हमारी आइडेंटिटी, हम अपने आप को आज अभी इस वक्त जवाब देना कि असल में है क्या, हम क्या समझ रहे हैं, हमारी आइडेंटिटी क्या, हमने टोटल आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार हो चुके हैं, यानी जो कॉन्फ्लिक्ट पैदा हुआ जो कि लैंग्वेज और हिस्ट्री और बॉर्डर्स और यानी एक एक चीज़ को हम नाम ले, हिस्ट्री और बॉर्डर्स और यानी एक एक चीज़ को हम नाम लेते चले जाएं, उन सब चीज़ों के अंदर क्या हमने क्राइसिस क्रिएट नहीं कर दिया है? तो अब हम करें क्या? अब मसला तो यही है, ये बातें करने के लिए या तकलीफ दे चीज़ें सोचने के लिए तो यकीनन बहुत, इसको इंशाल्लाह ताला हम कुरान की रोशनी में समझने की कोशिश करेंगे। अच्छा, यहीं पे ही हम अब लेके चलते हैं, अभी तो हमने पाकिस्तानी नेशन नेशनल आइडेंटिटी की बात की है ना, अब हम ज़रा मुस्लिम आइडेंटिटी की बात कर लेते हैं। मुस्लिम आइडेंटिटी का भी क्या यही हाल है ना, ऐसा ही हाल आप सबका यही ख्याल होगा कि हम अभी तो बात की ना हमने कि हम में से हर एक चाहता है कि बस छोड़ के निकल ले, हम में से हर एक जो है वो पाकिस्तान के की जो भी जो हम कह सकते थे कि ये शनाख्त है उन सब को छोड़ने पे हम फ़कत महसूस कर रहे हैं, तो ये तो हम क्राइसिस का शिकार हैं। लेकिन क्या हम एज एन उम्मा जो चीज़ें हमें मिली थी छोड़ के, अब हम वही दुनियावी तरक्की याफ्ता कौमों के पीछे जो है वो स्लेव मेंटालिटी के साथ चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं, ये सवाल अब हमारा पैदा होता है। अच्छा, मुस्लिम आइडेंटिटी की जब हम बात करेंगे तो ज़ाहिर है सबसे पहले तो हमारा रिलीजन आ जाएगा, हमारा रिलीजन एक है और ये एक रिलीजन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रिलीजन सिर्फ और सिर्फ इस्लाम है जो कि अल्लाह ताला मुस्तकिल अपने अंबिया के ज़रिए जिसको रिवाइव करता चला गया, जो कुछ भी हुआ, जितनी भी उसके अंदर गंदगियाँ शामिल हुई उन सब को कहते हैं कि दोबारा से एक रिन्यू करवाता रहा अल्लाह ताला अपने अंबिया के ज़रिए से। और फिर उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिसाल के बाद अब जब क़यामत तक कोई नबी नहीं आएगा तो भी अल्लाह ताला ने ये इंतज़ाम किया हुआ है कि हर कुछ अरसे बाद कोई ना कोई ऐसा पैदा होता है जो कि दीन को जो है वो अपनी असल बुनियादों के ऊपर जो है वो खड़ा कर देता है। अच्छा, दूसरी चीज़ जो हमारे पास एक आइडेंटिटी के लिए, एक मुस्लिम आइडेंटिटी की जब हम बात करते, अच्छा दूसरी चीज़ जो हमारे पास एक आइडेंटिटी के लिए, एक मुस्लिम आइडेंटिटी की जब हम बात करते हैं तो उसका कल्चर होता है। लेकिन हमारी जो ख़ास एक बात है हमारे कल्चर, हमारी सकाफ़त के अंदर, यकीनन उसमें डाइवर्सिटी है, हम सऊदी अरब में रहने वाले मुसलमान, पाकिस्तान में रहने वाले मुसलमान, मलेशिया में रहने वाले मुसलमान, या अमेरिका में रहने वाले मुसलमान, सऊदी अरब में रहने वाले मुसलमान, पाकिस्तान में रहने वाले मुसलमान, मलेशिया में रहने वाले मुसलमान, या अमेरिका में रहने वाले मुसलमान, ये सब कितने मुख्तलिफ कल्चर के साथ होंगे ना, लेकिन इनके दरमियान कुछ कॉमनलिटीज़ हैं, कुछ ख़ास प्रिंसिपल्स हैं जिसकी जिसको कहना चाहिए कि कल्चर को ड्राइव कर रही होती है, यानी कल्चर कहीं से खुद, यानी कल्चर कहीं से खुद, यानी सिंपल एक मिसाल ले लें, हो सकता है बड़ी मोटी सी बात लग रही हो, मिसाल से समझ लेंगे ना, आसान लगेगा हमें बात, कि हमारा लिबास कैसा होना चाहिए। तो हमारा दीन कुछ कोड ऑफ कंडक्ट देता है, लेकिन वो ये नहीं कहता कि तुम जो हो बस कुर्ता शलवार पहन लो, ये नहीं कहा हमारे दीन, हमारे दीन ने लिबास का एक ख़ास कौन दिया है, वो क्या, एक अगर हम सूरह नूर को पढ़ते हैं वो क्या कहते हैं कि अपने अपनी ओढ़नियों के आँचल अपनी सीनों के ऊपर डाल लिया करो, दुपट्टे का कॉन्सेप्ट आ गया। सूरह अज़ाब में हम पढ़ते हैं कि जब तुम वो, और वो समझा जाता है कि घर से बाहर निकलने के लिए ये हुक्म दिया गया है कि जो तुम्हारे चादरों के पल्लू हैं वो अपने ऊपर लटका लिया करो, तो इससे ये जलबाब का जो कॉन्सेप्ट आता है, वो जलबाब असल में क्या चीज़ है, ढीला सा एक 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 चीज़ है जो क्या ऊपर लिबास के ऊपर जो कवरिंग है वो होती है, तो ये कोई अबाए का या कहना कोई चादर का ये बड़ी चादर का जो एक कॉन्सेप्ट है ये हमारे पास जो है वो यहीं से ही आया है। तो यानी अगर हम कल्चर की बात करें तो इस कल्चर कहाँ से आएगा, ये कल्चर, ये लिबास कहाँ से आएगा, चाहे आप कुछ भी पहने, चाहे आप कुर्ता शलवार पहने, चाहे आप वो जीन्स पहन लें, लेकिन जब आप बाहर जा रहे होंगे तो एक चादर आपके ऊपर होगी, यानी जो आपको कवर कर रही होगी, या अपने सीनों के ऊपर अपने घरों के अंदर भी अगर रहना है तो एक स्कार्फ या एक दुपट्टा, ये कॉन्सेप्ट जो है वो ज़रूर होना चाहिए। दूसरी, अब ये मैं इस वक्त हम सूरह नूर पर बात नहीं कर रहे हैं, इंशाल्लाह जब वहाँ पहुँचेंगे तो उसको मज़ीद तफसील देख लेंगे, लेकिन कहने का मकसद सिर्फ क्या है, ये मिसाल देने का मकसद क्या है कि हमारा जो कल्चर होगा
हमारे जो कल्चर के अंदर और फेस्टिवल्स भी आते हैं ना, जो हमारी तकरीबात होंगी, जो हमारा लिबास होगा, जो हमारी जबान हो, जबान तो खैर वो तो कहीं पे भी कुछ भी हो सकती है, जबान जो कुछ भी होगी वो सब इंस्पायर्ड किससे होगी, वो सब दीन से इंस्पायर्ड होगी, यानी इस्लाम से इंस्पायर्ड होगी, कुरान के अहकाम के साथ जो है वो इनलाइन होगी। अच्छा, तीसरी चीज़ जो आइडेंटिटी के लिए हम बात कर सकते हैं वो लैंग्वेज की बात करते हैं। हमारे हमें पता है हम सब पूरी दुनिया के अंदर अक्रॉस द बॉर्डर्स कोई भी कोई ज़बान बोलता हो, लेकिन कुरान की जो मिला के रखी है और ये कुरान वो रस्सी है जिसको हमने अगर हम पकड़ लें तो वाकई एक उम्मा के तौर पे जो है वो तभी ज़िंदगी के काबिल होंगे। फिर उसके बाद एक इस्लामिक हिस्ट्री है, एक ओरिजिन है, ओरिजिन कहाँ से, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू होता है और फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये पूरी तारीख है। ये पूरी तारीख हमें जो है वो इस पूरी तारीख कर सकते हैं, हम आए कहाँ से, हमारी इब्तिदा कहाँ से हुई और अब हम आगे जाना कहाँ से, जाना किस तरफ है, ये पूरी चीज़ हमें जो है वो हमारी तारीख बता रही होती है। और ये भी हमें कहाँ कौन बताएगा, ये भी हमें कुरान बता रहा है। फिर उसके बाद कैपिटल सिटी है, होता है ना कोई, हम यही बात कर रहे थे आइडेंटिटी के लिए, कोई कैपिटल सिटी मुकर्रर किया जाता है तो हमें ये पता है हमारा सेंट्रल सिटी सल्लम ने उस वक्त मुकर्रर कर दिया वो क्या है, मक्का और मदीना है। हम सब के दिल कैसे वहाँ पर खींचे जाते हैं, हम सब हर साल वहाँ पर जमा हो रहे हैं, हम सब मतलब वो क्या अट्रैक्शन है उस जगह पे, उस मुकाम के अंदर जो अल्लाह ताला ने रख दिया है कि लोग तहवी लाई के उनके दिल खिंचे जाते हैं उस तरफ हरम की तरफ। तो हमने क्या बात की थी कि कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, कोई आइन होना चाहिए, तो कुरान को सामने रख दिया गया, कुरान पूरा आइन है जो कि हमारे सामने मौजूद है। फिर आखिरी चीज़ जो कि बेस्ट, जिसको वैल्यूज़ कहता है, सिविक सेंस कहता है, हम उसको कहते हैं हाँ ठीक है ये मॉरल और एथिकल कोड होंगे लेकिन ये आपकी इंट्यूशन पे नहीं होंगे, ये आपकी विल पे नहीं होंगे, ये मेरी और आपके, लेकिन ये आपकी इंट्यूशन पे नहीं होंगे, ये आपकी विल पे नहीं होंगे, ये मेरी और आपकी मर्जी से नहीं होंगे कि आज ये है और कल ये हो जाएगा, नहीं, ये इंट्यूशन यानी समझ लो कि ये रिवील्ड होंगे, अल्लाह ताला ने वो मॉरल्स और एथिकल कोड कुरान के अंदर बता दिया। अच्छा, दो इसकी कॉम्बिनेशन है, एक मॉरल्स हैं जो कि एथिकल कोड कुरान के अंदर बता दिया, अच्छा दो इसकी कॉम्बिनेशन है, एक मॉरल्स हैं जो कि हमारे अपने एक कहते हैं ना इल्हाम कर दी गई, जिसको इंट्यूशन कहते हैं असल में, तो ये इल्हाम एक तो मौजूद होगा और फिर उसके बाद रिवील जो कुरान के अंदर उस इल्हाम जो हमारे पहले ही अंदर एक चीज़ मौजूद है, हमारे पहले ही अंदर एक चीज़ मौजूद है उसकी उसका तस्किया जो उसकी तस्कीर जिसको हम कहते हैं ना कि याद दहानी मुस्तकल जो अल्लाह ताला करवाता चले जाएगा इस कुरान के ज़रिए से। तो हमारे मॉरल्स और हमारे एथिकल कोड ये तब्दील होने वाले नहीं हैं, ये वो हैं जो अल्लाह ताला ने जब इंसान को पैदा किया उसके इंट्यूशन के अंदर उसकी नेकी अल्लाह कह रहता है ना, तो उसकी यानी नफ्स वमा सवा, नफ्स को सीधा किया और फिर उसकी नेकी और उसकी बुराई उसके ऊपर इल्हाम कर दी क्या सही है। असल में मॉरल और एथिक्स होती क्या है, सही और गलत का कॉन्सेप्ट ना, तो सही और गलत क्या चीज़ है, ये अल्लाह ने हमारे नफ्स के अंदर हमारे ऊपर हम हिस जो है वो डाल दिए जो हमें बेचैन रखती है जब हम कोई गलत काम कर रहे होते हैं, जो एक खुशी महसूस करती है जब हम कोई अच्छा काम कर रहे होते हैं, कोई सही काम कर रहे होते हैं, तो जो सही और गलत का जो एक पहचान का एक अंसर है अल्लाह ताला ने एक इंसान के अंदर भी डाला हुआ है। और फिर उसके बाद जब अगर कभी ऐसा हो कि हम वो भूलने लग जाएँ, क्योंकि इंसान का मतलब इंसान के नसीहा से जरिए से जो है वो बार बार उसकी याद दहानी करा दी कि ये है वो मॉरल्स, ये है सही और ये है गलत, ये है तुम्हारी बाउंड्रीज, इनसे तुम पीछे पीछे रहना। तो ये नहीं होगा कि रिलेटिव है तो आज से 5 साल बाद, 10 साल बाद, तब 15 साल बाद, 20 साल बाद ये जो है वो चेंज होनी शुरू हो जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। मॉरल्स हमेशा एक ही है, फिक्स, और हमारे नफ्स के अंदर भी वो मौजूद हैं। अच्छा जी, अब हमने ये तो बात करी ना कि आइडेंटिटी बनेगी किन चीज़ों से, अब हम जरा क्राइसिस के ऊपर देख लेते हैं। तो हमने क्या बात की थी कि क्राइसिस कब आएगा, जब भी कॉन्फ्लिक्ट होगा। हम कहते हैं कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कुरान है लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन कहाँ है, हम कहते हैं कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कुरान है लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन कहाँ है, क्या मेरी ज़ात के ऊपर वो इम्प्लीमेंट है, क्या मेरे जो एज अ सोसाइटी, एज अ माशरा, क्या मुझे कुरान अपने माशरे के अंदर नज़र आता है, क्या इस मुल्क के अंदर कुरान कहीं पर नज़र आता है, अपने माशरे के अंदर नज़र आता है, क्या इस मुल्क के अंदर कुरान कहीं पर नज़र आता है, इस पूरी उम्मा के अंदर क्या कुरान कहीं पे नज़र आता है। यानी हम कॉन्स्टिट्यूशन कह रहे हैं ना, आइन, आइन तो मतलब है कि जो काम, जो जिस तरह भी फैसले करने हैं, जो भी जो कहना चाहिए रूल करने का की अथॉरिटी है, कहना चाहिए रूल करने का की अथॉरिटी है, वो जो जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले लोग हैं उनके पास है।
तो फिर अब कुरान को रिवील करने वाले के पास जो अथॉरिटी मौजूद थी, हमने उस अथॉरिटी को कितना अपने सामने रखा हुआ है, कितना हम उस चीज़ को लेके उसको इम्प्लीमेंट करके आगे चल रहे हैं। तो दूसरी चीज़ हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं कि लैंग्वेज सभी सीख लें। यानी एक दौर था, मुझे याद है कि जब मेरा ख्याल है कि हमने भी जब स्कूलिंग की है तो हम भी इंग्लिश मीडियम स्कूल के अंदर ही गए थे, तो हमारे ज़माने में भी कॉन्सेप्ट नहीं है, हम अपने माँ बाप से ही सुनते हैं कि वो लोग जब स्कूल में पढ़ा करते थे तो अरबी जो है वो लाजमी ज़बान हुआ करती थी। अच्छा, फिर मैं खुद एक क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल के अंदर ही पढ़ाती थी, यानी वो मतलब लाजमी वैसे कोई गवर्नमेंट की तरफ से नहीं कही गई थी, लेकिन बस एक कॉन्सेप्ट था कि नहीं भाई अरबी तो ज़रूर पढ़ानी है, यानी अरबी। लेकिन अब किस तरीके से इसी 13-14 साल के अरसे के अंदर कैसे अरबी को निकलते हुए और इंग्लिश को पूरे पंजे गड़ो के जो है वो इवन गवर्नमेंट स्कूल के अंदर आते हुए, बुराई नहीं समझ रही हूँ, लेकिन एक चीज़ को निकाल के दूसरी चीज़ को लेकर आ जाना, तो ये तो आपकी स्लेव मेंटालिटी है ना। यानी आपने जिस चीज़ की अहमियत थी उसको महसूस ही नहीं किया कि ये भी तो, यानी ज़बानों के बारे में बच्चों के लिए कहा जाता है 4 ज़बान हर बच्चा सीख सकता है शुरू के कुछ सालों के अंदर, हमने क्या किया उसे इंग्लिश के वो मदर टंग बन गई। वही बात आ गई कि जब एक बच्चे को बोलना शुरू कर दिया जाए अंग्रेजी ज़बान के अंदर तो ज़ाहिर है उसकी मदर टंग हो गई है, लेकिन होती वो शुरू के अंदर वो कितनी स्ट्रगल कर रहा होता है, क्योंकि वो बहरहाल उसकी मदर टंग नहीं है, कुछ भी कर लें उसके उसके माँ बाप कितने ही उससे अंग्रेजी के अंदर बात करें, हो सकता है बहुत फ्लुएंट हो, लेकिन एक नॉर्मल से कॉमन से माँ बाप जो है वो जुमले दो अल्फाज तो अंग्रेजी के बोल रहे होंगे लेकिन ज़बान तो उर्दू इस्तेमाल कर रहे होंगे, तो मदर टंग तो बहरहाल उनकी होती है। तो वो जो कन्फ्यूजन एक बच्चों के जहनों के अंदर हमने क्रिएट किया अंग्रेजी लाकर, वो एक अपनी जगह पर है, खैर वो काबिल बहस बात है, लेकिन किस तरह हमने अरबी को बाहर निकाल दिया ना। यानी पहले हुआ करती थी हमारे पास कुछ ज़माने अरबी उर्दू फारसी और, यानी पहले हुआ करती थी हमारे पास कुछ ज़माने अरबी उर्दू फारसी और अंग्रेज़ी, ये 4 ज़माने हमें पढ़ाई जाती थी स्कूलों के अंदर, यानी हमारे स्कूलों के अंदर। ये कब की बात है, ये हमारे माँ बाप के ज़माने की स्कूलिंग की बात है। लेकिन कैसे फ़ारसी और अरबी को हमने निकाल दिया, फ़ारसी की तो खैर ज़रूरत हमें अब यकीनन कोई समझता ही नहीं है, लेकिन क्यों ज़रूरी था वो, फ़ारसी और अरबी को हमने निकाल दिया, फ़ारसी की तो खैर ज़रूरत हमें अब यकीनन कोई समझता ही नहीं है, लेकिन क्यों ज़रूरी था वो फ़ारसी भी पढ़ना। कि असल में अगर हम कुरान का लिटरेचर देखें ना, कुरान की तफासिर देखें तो इन 2 ज़बानों में मिलती है, या तो अरबी में होगी या फ़ारसी में होगी या उर्दू में होगी, 2 भी नहीं 3 ज़बानों के अंदर हमें। लेकिन बहरहाल खैर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह काम हो रहा है। तो बहरहाल ज़बान की क़ैद कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी, लेकिन किस तरीक़े से हमने उस कुरान की ज़बान की बिल्कुल ही अहमियत ख़त्म कर दी अपनी पूरी नेशन से, अपनी पूरी पूरी कौम, पूरी कौम से कौम अलग हो गई उस पूरी ज़बान के साथ, अपने आप को अलग कर लिया उसने। तो अब यही बात आ गई कि जब हमने उसकी अहमियत नहीं मानती तो फिर आगे हम क्या कह सकते हैं, क्राइसिस होगा ही होगा। फिर दूसरी चीज़ इस्लामिक हिस्ट्री में भी डाउट्स पैदा कर लिए गए, क्रिटिकली क्रिटिकली पढ़ाई जा रही है बच्चों के स्कूलों के अंदर, किस तरीक़े से वो वाक़यात लेकर आ गए। जो मुझे याद है कि मैंने पहली दफ़ा यूनिवर्सिटी लाइफ में, बल्कि कॉलेज में, चलो हाई स्कूल में जाके, स्कूल में जाके सारी जो जो बड़ी कॉन्फ्लिक्टिंग किस्म की सारे जो तारीख है हमारे सहाबा के दौर के बाद की, बल्कि इवन सहाबाई के दौर के अंदर, वो कैसे उस वक्त ही डाइजेस्ट करनी इतनी मुश्किल हो गई थी, अब वो सारी चीज़ें एक्सपोज कर दी जा रही हैं बच्चों को। मुझे नहीं पता कि ये सही है या गलत है, मैं कोई हिस्टोरियन नहीं हूँ, मैं कोई एजुकेशनिस्ट, मुझे नहीं पता कि ये सही है या गलत है, मैं कोई हिस्टोरियन नहीं हूँ, मैं कोई एजुकेशनिस्ट ऑफ हिस्ट्री नहीं हूँ, मैं ये नहीं हूँ कि मैं हिस्ट्री का करिकुलम कोई डिज़ाइन कर रही हूँ और मैं ये समझ लूँ, लेकिन बहरहाल मैं सिर्फ समझने की क्या कोशिश कर रही हूँ कि इस क्राइसिस का जो शिकार हुए हैं वेस्ट क्या कर रहा है और उसके मुकाबले में हम क्या कर रहे हैं, वेस्ट अपने आप क्या कर रहा है और उसके मुकाबले में हम क्या कर रहे हैं, वेस्ट अपने आप को किस तरीक़े से, अपने बच्चों में किस तरह से उस नेशनलिज्म को प्रमोट कर रहा है और हम किस तरीक़े से अपने बच्चों के अंदर डाउट्स को क्रिएट कर रहे हैं। तो कोई तो सिरा होगा ना जो ये चीज़ें लेकर आ रहा है। तो मुझे ये मेरी अपनी फीलिंग है, हो सकता है आप सब कि क्या वाकई ऐसा नहीं है, क्या स्कूलों के अंदर हम अपने बच्चों के जहनों के अंदर क्या शकूक पैदा नहीं कर रहे हैं, लोगों के बारे में, वाक़यात के बारे में, मतलब इतने शकूक आ चुके हैं। हम कहते हैं इसको कि क्रिटिकल थिंकिंग यकीनन बहुत अच्छी चीज़ है, क्रिटिकली एनालाइज करना चाहिए, लेकिन जो हमारे हीरो हैं छीन लेना, जो हमारे सहाबा गुजरे हैं इस्लामिक हिस्ट्री के, तो हम उन्हीं की बात करेंगे ना, उनके बारे में कुछ ऐसी चीज़ें इस उम्र के अंदर अगर हम देना शुरू कर दें तो फिर आगे उनके पास क्या चीज़ बचेगी, क्या उनके पास अपनी आइडेंटिटी बचेगी, क्या उन लोगों के साथ वो अपने आप को रिलेट कर सकेंगे। क्योंकि ख़ास उम्र होती है, जो मेरा अपना अंदाज़ा है, जो मेरे जो करियर है उसके अंदर जो मुझे समझ में आई है एक बात,
वो ये कि बच्चे जो होते हैं ना एक ख़ास उम्र तक सिर्फ ब्लैक एंड वाइट को समझते हैं, या सही है या गलत है। उन्हें ये नहीं पता कि ग्रे एरियाज भी कोई होते हैं, उनको ये नहीं पता कि कोई और पर्सपेक्टिव भी पॉसिबल है। ये पर्सपेक्टिव्स की जंग होती है ना, ये ख़ास उम्र के बाद आती है, जब मेच्योरिटी नहीं समझ आ सकता एक छोटे से बच्चे को, जिसको हम पढ़िए पढ़ाने की कोशिश कर दें कि ये चीज़ इसने बुरी बुरी की, और फिर उसके बाद हम ये कहें कि उसने ये चीज़ अच्छी अच्छी की, लेकिन उसके जहन में क्या चीज़ ज़्यादा फिक्स होकर रह जाएगी कि ये इसने बुरी बुरी की। तो वो बंदा जिसने बहुत कुछ अच्छा किया होगा, लेकिन उसने कुछ अगर अपनी जो भी होता है कि वो अगर हाईलाइट कर दी गई, और इस तरह हाईलाइट कर दी गई जिस तरह हम कर रहे हैं अपनी एजुकेशन के अंदर, तो उसके सामने वो हीरो हीरो नहीं रहेगा। सॉरी टू से, मुझे ये फीलिंग्स आती हैं कि हम अपने बच्चों के साथ यही काम कर रहे हैं। अच्छा, अगली चीज़ जो चौथी चीज़ हम सामने रखें कि कल्चरल डाइवर्सिटी यकीनन है, लेकिन ये कल्चरल डाइवर्सिटी जब इस्लामिक प्रिंसिपल्स को छोड़ के होगी तो फिर कॉन्फ्लिक्ट तो आएगा ना। जब इस्लामिक प्रिंसिपल्स को लेकर होती, यानी हम ये कहें कि जो ड्रेस कोड हमें हमारा कुरान, जब इस्लामिक प्रिंसिपल्स को लेकर होती, यानी हम ये कहें कि जो ड्रेस कोड हमें हमारा कुरान एक बता रहा है, जो तरीक़ेकार निकाह और तलाक और शादी का हमारा कुरान हमें समझा रहा है, या जो जो और क्या हम कह सकते हैं कि कल्चर के अंदर हमारे अंदर हमारी और क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, वो जितनी भी चीज़ें हमसे सोच लें कि जो जो चीज़ें हमारा कुरान हमें जो समझा रहा है, तो वो किस तरीक़े से जो है वो अगर उसको छोड़ेंगे हम, उस कुरान के अहकाम को छोड़ के कोई भी कल्चर अप्लाई करें अपना लेंगे, तो यकीनन हम किसी क्राइसिस का शिकार हो रहे हैं, इसका अल्टीमेट रिज़ल्ट होगा। फिर अब उसकी बात हम कर चुके हैं कि किस तरीक़े से मॉरल और एथिकल कोड रिलेटिव बना लिया गया है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ वेस्ट के अंदर है, हमारे यहाँ भी यही काम हो रहा है, हमारे यहाँ भी LGBT इसी तरीक़े से इसी तेज़ी के साथ आ रहा है जिस तरह वेस्ट के अंदर आया था। वेस्ट ने इस वक्त ली, यहाँ पर भी थोड़ी थोड़ी मिनी मिनी छोटी छोटी सी आवाज़ें उठ जाती हैं उस चीज़ के ख़िलाफ़, तो फिर ये थोड़ा सा सेट बैक कर लेते हैं। लेकिन बहरहाल यही बात है कि माशरे के अंदर जब एक एज अ होल किसी माशरे में किसी कौम के अंदर किसी गुनाह को बर्दाश्त करना आसान हो जाए ना, तो फिर वो गुनाह पूरे उसकी उसकी जो असरात होते हैं वो उस पूरे माशरे के अंदर फैलना शुरू हो जाते हैं। तो यही होगा अगर हम ये जो नई से नई बातें LGBT और LGBTQ और उसके बाद ये और उसके बाद एक और तीसरा और चौथा और पता नहीं चेन एक ऑफ LGBT चल रही है, अगर हम इसके ख़िलाफ़ नहीं खड़े होंगे तो फिर वही होगा। और फिर सबसे ख़तरनाक बात क्या कि हम ये समझ रहे हैं कि नहीं भाई हम मुसलमान हैं, बहरहाल अपना नाम तो हमने लिया हुआ है, लेकिन आप यकीन करें कि अगर आप कभी इस अपनी यूथ के साथ बैठें तो वो उसी तरह के मसाइल का शिकार है जिस तरह का वेस्ट के मुसलमान शिकार है, जिस तरह का वेस्ट के मुसलमान शिकार है। अपनी यूथ का मतलब क्या है, पाकिस्तान के अंदर रहने वाले या सऊदी अरब के अंदर रहने वाले, यानी हम किसी बॉर्डर्स को ना लें, हम इस सब मुस्लिम आइडेंटिटी की बात कर रहे हैं ना। तो इस वक्त जिस ग्लोबलाइज्ड इफेक्ट के अंदर हम जिंदा हैं, उस सारे ग्लोबलाइज्ड इफेक्ट के ने हमारे जिंदा हैं, उस सारे ग्लोबलाइज्ड इफेक्ट के ने हमारे मजहब के ऊपर भी ऐसे इफेक्ट किया है, यानी फ्रॉम रिलीजन टू नो रिलीजन इस तरफ हमारी मार्च जो है ना वो जारी है। जाहिर है कि जब हम बात करना शुरू कर दें कि जब मॉरल्स और एथिक्स की ज़रूरत ही नहीं है, वो रिलेटिव हो जाते हैं, तो अगली चीज़ रिलीजन हमें चाहिए क्यों? इसीलिए तो चाहिए कि कोई कोड ऑफ कंडक्ट हमें मिल जाए, कोई तरीक़ाकार मिल जाए ज़िंदगी गुजारने का। लेकिन जब हमारे पास जब हम इसी को नहीं मानते, जब हम उस कोड ऑफ कंडक्ट को नहीं समझ रहे हैं, तो फिर हमें रिलीजन की ज़रूरत क्या है? तो यानी अब हमने रिलीजन को भी को पूरा करने के लिए अब वही बात आ गई कि अब हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम खुद इस काबिल हो चुके हैं, हम उस शऊर के ऊपर पहुँच चुके हैं कि हम डिफ़ाइन कर सकें कि हमारी लिमिट्स क्या हैं, और ये लिमिट्स हमारी तब्दील होने के काबिल हैं। हर दफ़ा हम अपनी लिमिट्स को तब्दील भी कर लेंगे, तो यहाँ से फिर हमारा जो सफ़र है ना वो इंतहाई ख़तरनाक है। वो किस तरह ही है, मज़हब से लामज़हबियत की तरफ। अल्लाह ताला हम सबको इसकी शर से, इस फितरों के शर से जो है ना वो हमें और हमारी नस्लों को उससे महफूज फरमाए। अच्छा, कुरान क्या कह रहा है? बहुत देर में हम यहाँ तक पहुँचे हैं, लेकिन कुरान क्या चीज़ क्या कहता है कि कुरान किस तरह से आइडेंटिटी के लेसन हमें दे रहा है?
तो सबसे पहले तो मैंने शुरू में जो आपसे बात की थी ना, वहाँ से कनेक्ट कर लेते हैं कि जब हम कह रहे हैं कि एक डिवाइन सीक्वेंस है ना कुरान का, और वो जो बिल्डिंग की एक हमने मिसाल ली थी कि किस तरह उसकी दीवारें, उसकी ईंटें जो हैं वो अपनी जगह पर मौजूद हैं, एक हिकमा है हर चीज़ के अंदर कि किस तरह से ये क्यों क्यों रखी हुई हैं। तो एक्चुअली क्या चीज़ हो रही है, वही जो हमने शुरू में बात की थी कि मुसहफ़ का जो ऑर्डर है वो क्या कर रहा है कि पूरी मुस्लिम नेशन को और एक इंडिविजुअल को एक किस तरीके से उसको हिदायत दे रही है, ये इसी तरतीब के ज़रिए पॉसिबल थी। फातिहा से हम शुरू करते हैं, सूरह अल फातिहा पहले कुरान स्टार्ट होता है, वहाँ से शुरू करते हैं, अल्लाह से दुआ क्या करते हैं, या का नाबुदू व या का नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं, और फिर अगली मदद क्या मांग रहे हैं, इहदिन सिरात अल मुस्तकीम, अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा दे, अल्लाह सीधा रास्ता, यानी सीधा रास्ता हिदायत का रास्ता हम अपने रब से मांग रहे हैं, और बदले में अल्लाह ताला क्या कहता है, अभी तो आगे चलते हैं, लेकिन इसी में सूरह फातिहा के अंदर अगली बात अल्लाह ताला क्या कहता है, मतलब अल्लाह ताला दुआ जो सिखा रहा है हमें, हम दुआ में क्या कह रहे होते हैं अपने रब से, कि सिरात अल्लज़ीन अनअमता अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिनका तूने इनाम किया, और उनका रास्ता नहीं जिनके ऊपर तेरा बुरा हो गए। तो यानी सबसे मेन बात जो दुआ हम सबसे पहले कर रहे हैं अपने रब के साथ, जिसके साथ इब्तिदा किया कुरान, वो कहाँ से होता है कि अल्लाह में सीधा रास्ता दिखाना, और वो रास्ता किन का हो, वो उनका हो जिनके ऊपर तेरा इनाम हुआ, और उनका ना हो जिनके मग़ज़ूब अलैहिम हुए, जिनके ऊपर गज़ब हुआ, जिन पे तू नाराज़ हुआ, वो जो कि भटक गए। तो यानी हम अल्लाह से दुआ तो ये कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला जवाब में हमारे लिए क्या कर रहा है, अल्लाह ताला सीधा रास्ता हमारे सामने लेकर आता है। वो अब ज़ाहिर है कि ऐसा तो नहीं है ना कि अल्लाह ताला कोई हमारा हाथ पकड़ के लेके जाएगा और दिखाएगा कि उसके फरिश्ते उतर के आएंगे और वो हमारा हाथ पकड़ के लेके जाएंगे, अच्छा मेरे के मुझसे दुआ मांग रहा है कि सीधा रास्ता दिखा दो और उनका रास्ता दिखा दो कि जिनके ऊपर तेरा इनाम हुआ। उसके जवाब में अल्लाह ने क्या दिया है हमें, एक फरिश्ता आया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर और उसने पूरा कुरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर रिवील कर दिया, वो पूरा कुरान। और एक और बात हम बिल्कुल अच्छी तरह इस बात को समझ लें कि ये जो मुसहफ़ की तरतीब है ये बिल्कुल डिवाइन, तरह इस बात को समझ लें कि ये जो मुसहफ़ की तरतीब है ये बिल्कुल डिवाइन है। डिवाइन किस तरह से, ये वही के तौर पर है, ये ऐसा नहीं है कि बाद के लोगों ने तरतीब दे दी है इसकी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के ऊपर हर आयत किस मुकाम पर रखी जानी है, कौन सी सूरत किस जगह पर लेके जानी है, और फिर हमें ये भी पता है कि आखिरी जो रमज़ान था नबी करीम ने दो दफ़ा हज़रत जिब्रत किस जगह पर लेके जानी है, और फिर हमें ये भी पता है कि आखिरी जो रमज़ान था नबी करीम ने दो दफ़ा हज़रत जिब्राइल के साथ दौर किया था कुरान का, यानी पूरी मुसहफ़ की तरतीब के ऊपर ये कुरान पढ़ा था। तो यानी ये जो पूरी पूरी जो सीक्वेंसिंग है ना, ये असल में कहाँ से, यही अब इसी के ऊपर हम जब बात कर रहे थे कि सूरह फातिहा में जो हमने दुआ की तो अब अल्लाह ताला उसके नतीजे के अंदर पूरा कुरान हमारे सामने रख देता है, और फिर कहता है कि तुम कहते हो ना कि तुम्हें नेक उन लोगों का रास्ता चाहिए कि जो जिनके ऊपर तेरा इनाम हुआ, तो जाओ पढ़ो तुम अपनी तारीख, कौन वो लोग हैं, कौन सी वो कौमें हैं जिनके ऊपर इनाम हुआ है, और फिर कौन से वो लोग हैं, कौन सी वो कौमें हैं जो कि जिनके ऊपर अल्लाह का तारीख हमारे सामने रख देता है। तो यानी आइडेंटिटी की जब हम बात करते हैं तो इब्तदाई अल्लाह कहाँ से कर रहा है, सूरह बकरा में ही हम कह रहे हैं ना, सूरह बकरा की इब्तदाई कहाँ से है, तारीख से हो रहा है, हमारी ओरिजिन से हो रहा है, मैं आई कहाँ से हूँ, मैं हूँ क्या, मैं एक इंसान की हैसियत से मेरी इब्तदा कहाँ से हुई है, मेरी तख्लीक का अमल जो गुजरा है वो किस इंसान से, एक इंसान की तख्लीक से एक कौम का हिस्सा बनी हूँ, फिर उसके बाद यहाँ तक आके, और ये मैं का क्या मतलब है, ज़ाहिर मैं आदम अलैहिस्सलाम के साथ मौजूद नहीं थी, लेकिन एक स्पीशी के तौर पर एक इंसान, मैं एक इंसान ऐसे तो अपने आप को रिलेट करूँगी ना कि मैं एक इंसान हूँ, तो ज़ाहिर है कि इंसान, और फिर उसके बाद मेरा दूसरी शनाख्त जो है वो क्या है, नाम के साथ आया, और वो यानी कि इंसान की तश्कील हुई है, और उसके साथ ये दीन अल्लाह ताला ने जो है वो दे दिया है, ऐसा नहीं है कि पहले इंसान बन गया और बाद में कोई दीन आ रहा है, बल्कि इंसान है तो अल्लाह वो कोड ऑफ कंडक्ट और वो तरीक़ेकार दे रहा है अल्लाह ताला। और ये पूरा जो हम समझ लें कि सबसे पहली चीज़ जो अल्लाह हमारे सामने रख रहा है वो क्या है, कि उस करते हुए आ रहे हैं ना कि कैसे तारीख को इस्तेमाल किया जाता है, तो अल्लाह के करिकुलम के अंदर अल्लाह ने जो करिकुलम अपना सीक्वेंस बनाया है उसमें भी बिल्कुल ऐसे ही बात रखी है, उसके अंदर भी ऐसे ही सूरह फातिहा के बाद अल-बकरा, आल-इमरान, निसा, माईदा, अल-अनाम, अल-आराफ, तौबा और अनफाल, ये इन ख़ास तौर पे इन जो सूरतें इनका एक ग्रुप अगर हम बना लें तो पूरा वो मिशन है जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसकी इब्तिदा की थी, कैसे उस मिशन को वो सूरह अनफाल के अंदर, बल्कि सूरह अनफाल पहले है, सूरह तौबा बाद में, सूरह तौबा के ऊपर जाके उस मिशन की जो है वो तकमील हो जाती है,
और फिर उसके बाद जाहिर है कि मिशन की तो तकमील नबी के सम तकमील नहीं कह सकते हम, सॉरी तकमील नहीं होती, उस मिशन का स्टार्टिंग पॉइंट अचीव हो जाता है। यानी वो जो पहला मरहला था ना उस मशीन का कि खाने काबा को बुतों की गंदगी से आजाद कर देना, वो मशीन हासिल हो जाता है, लेकिन अभी तो उस मिशन को बहुत आगे जाना हासिल हो जाता है लेकिन अभी तो उस मिशन को बहुत आगे जाना था अभी तो यानी, और वो पूरा का पूरा कुरान हमें अब उसके बाद यही हिदायत देता हुआ नजर आता है। लेकिन अगर हम पूरे कुरान को इस चीज़ के ऊपर रख के देख लें कि जो सूरह फातिहा में हम दुआ कर रहे हैं, अल्लाह ताला पूरे कुरान को उसके जवाब के तौर पर हमारे सामने रख रहा है। हर आया हर सूरत एक को उसके जवाब के तौर पर हमारे सामने रख रहा है। हर आया हर सूरत एक दूसरे के साथ स्टेज्ड है, एक दूसरे के साथ मिली हुई है। हर कॉन्सेप्ट एक कॉन्सेप्ट को कंप्लीट करने के बाद आ रहा है, एक कंप्लीट करिकुलम है जो अल्लाह ताला हमें दे रहा है। और ये वो करिकुलम है जो कि उम्मा को दिया गया है, जो कि उसे आइडेंटिटी का सेंस देता है, को दिया गया है जो कि उसे आइडेंटिटी का सेंस देता है। हम ये कहें कि मैं आखिर हूँ कौन, मैं किधर से बिलोंग करती हूँ, कहाँ मुझे जाना है, ये सारे जवाब में इस कुरान का ये करिकुलम हमें देगा। और कुरान का करिकुलम की जो पहली सूरत है सूरह बकरा, इस सूरत को मैं अभी आपके सामने बस रखना चाहूँगी। बहुत लंबा वैसे ये रिकॉर्डिंग हो चुकी है लेकिन देखते हैं, खैर अगर आप लोगों के अंदर इतनी हिम्मत हो तो सुनते रहिएगा कि किस तरह सूरह बकरा जो है वो आइडेंटिटी क्राइसिस को सॉल्व करने के लिए कितनी फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। वो जो हम सब एक मुस्लिम आइडेंटिटी का क्राइसिस है, क्या हमें करना है, किस तरफ जाना है, क्या हमारे वैल्यूज़ हैं, क्या हमारा कल्चर है, क्या हमारा दीन है, हर चीज़ पूरा फ्रेमवर्क हमें सूरह बकरा दे रही होती है। तो इसी के साथ ही हम सूरह बकरा का एक थोड़ा सा स्टार्ट करते हैं, लेकिन अभी थोड़ा सा मैं गैप लूँगी। सदक